Over to you, Prajita. A very warm welcome to one and all present here. Introducing this year's Law Theatre evokes a very strong sense of nostalgia in us as we look back to our first year. When we first entered this space, all wide-eyed and curious, not knowing what we should expect from this experience. And little did we know that 4 years from then, Law Theatre would become one of the most cherished memories of our law school life. With the grace and support of our esteemed Chancellor, sir, and our director, Dr. Shashikala Gurpur, ma'am, the college has carried forward the legacy of Law Theatre for almost 10 years and continues to raise the bar with every passing one. Law Theatre is not just any play. It aims to target the loopholes in our legal system and society and recognizes people who are victims of these flaws. The courtroom aspect of this drama makes us aware of how we in the legal fraternity have the power to bring about change and redeem this situation. And it becomes an enjoyable academic simulation wherein we not only learn to empathize with the people that we represent, but we also learn the nuances of the law in the process of making the play. So all in all, it becomes a holistic educational experience, not only for the actors, but also the audience. The whole journey of thinking of a plot and putting yourself in character over and over again, trying to empathize with the subjects that we try to portray, gives us the opportunity to break the bubble that we are in and become aware of people's lives around us who don't have the same kind of privilege. And in addition to this, it also becomes an enjoyable experience for the friendships and bonds that we make along the way. We are very honored to have Shri Sachin Malvi, sir, as our director for this year's play. He is a respected theater director and screenwriter with over 10 years of experience writing and directing plays in various throughout India, such as IIT Kanpur, IIT Ropar, HPF Films, the Rangshila Theatre, Mumbai, and Symbiosis Law School, Pune. His play captures audiences unawares with their raw emotion and captivates the crowd with its simple and nuanced direction. This year's theme has been about the crisis that the migrant workers faced due to the sudden lockdown. It puts in perspective the desperation and hopelessness that one feels when their only means of livelihood is taken away from them, and the lengths that such a person would go to just in order to be able to survive. Introducing this theme, Anmol. $200 million. This is a figure as a fair estimate given by experts on the account of migrants facing the brunt of India's COVID-19 crisis. A crisis perceived as one of the worst since partition of 1947. Pushed out in extreme despair, jobless, homelessness, hunger, with factories and workplaces shut down due to the lockdown imposed, for millions of migrant workers, a dark path of uncertainty knocked their doors. Upon returning to their hometowns and villages, they were welcomed with social stigmas and class bias, being hosed down with disinfectants or soap solution in some cases. Assault, mental harassment, police brutality, and social seclusion constantly accompanied their struggle against the pandemic. Amidst the turmoil, the courts of justice were posed with the dilemma to balance between public order and human rights, to choose between public health and welfare. It is this dilemma that we present to you in first of its kind virtual theater through the play Darbadar, inspired by the recent case of Suo Moto writ petition number 6 of 2020 in Problems and Miseries of Migrant Workers. So my dear audience, sit back for the splendor that is about to unfold and find the answer to the burning question, kya ab insaaf hoga? We proudly present to you Law Theatre 2021. मेरे प्रिय
प्रिय भाइयों और बहनों, हेल्थ एक्सपर्ट्स और अन्य देशों के अनुभव को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपूर्ण निर्णय लेने जा रहा है। आज रात 12 बजे से, ध्यान से सुनिए, आज रात 12 बजे से संपूर्ण देश में संपूर्ण लॉकडाउन होने जा रहा है। हिंदुस्तान को बचाने के लिए, हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए, आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए, आज रात 12 बजे से घरों से बाहर निकलने पर पूरी पाबंदी लगाई जाती है। देश के हर प्रदेश को, हर केंद्र शासित प्रदेश को, हर जिले, हर गांव, गली, मोहल्ले, कस्बे को अब लॉकडाउन किया जा रहा है। यह एक प्रकार से कर्फ्यू ही है, जनता कर्फ्यू से कुछ कदम आगे की बात, जनता कर्फ्यू से जरा ज्यादा सख्त। कोरोना महामारी की इस निर्णायक लड़ाई के लिए यह बहुत आवश्यक है। मान लीजिए आपके घर के चारों तरफ एक लक्ष्मण रेखा खींच दी गई है। आप सभी से यह भी गुजारिश है कि आप ये अथवा अपने पड़ोसी व रिश्तेदारों तक पहुँचाए। आप तमाम से गुजारिश है कि यानी 22 मार्च को जनता कर्फ्यू को कामयाब बनाने के लिए आपका तामन जरूरी है। धन्यवाद। 10 किलो चावल डालिए, 3 किलो देसी घी भैया, मुझे 2 किलो शक्कर चाहिए, एक पैकेट आशीर्वाद आटा दीजिए, एक चौदह अंडे और आधा लीटर दूध। भैया मैं पहले आई हूँ, मुझे जल्दी दीजिए, मुझे देर हो रही है। अरे ओ भैया मुझे भी दे दीजिए, और एक पैकेट ब्रेड भी चाहिए मुझे। 10 मिनट रह गए, लॉकडाउन होने वाले, जल्दी कीजिए। हेलो, हाँ हाँ, क्या क्या लेना है? हाँ ले लिया, हाँ ले लिया, आटा ले लिया, मैदा ले लिया, चिकन अंडे सब ले लिया, और कुछ चाहिए क्या? केले, हाँ ठीक है, केले भी ले लेंगे, और कुछ तो लीजिए, जल्दी बताओ। ठीक है ठीक है ठीक है, यार पीने का इंतजाम कर ले, पता नहीं सालों का लॉकडाउन कब तक चलेगा। ऐसे कर दो, 4-5 बोतलें इकट्ठी ले लेता हूँ। बाबा मम्मी आज बना ही दो, इतने दिनों बाद तो छुट्टी मिली है। यही रोटी और काली चाय से पूरा दिन काटना है भैया, ज्यादा खाएंगे तो 21 दिन में पूरा नहीं पड़ेगा। अरे सही कहा, कम कम खाना है, कम कम जीना, सही नहीं है पार होगी, नहीं तो बड़ा मुश्किल का वक्त है। दोबारा पिट गई। अरे सुनिए, खाना लगा दे, कोफ्ते और कचौरियां बनाई हैं। हाँ हाँ लगा दो। अच्छा सुनो मीनू, मीठे में भी कुछ बना देना। मम्मा मम्मा, क्या आप पनीर टिक्का और बिरयानी भी बना सकते हो? शाम को बेटा, जब से लॉकडाउन लगा है रसोईया बन के रह गए हैं, ऊपर से मेड आ नहीं रही है। सुन इधर जाके मम्मी की मदद कराना, अभी ये वाला गेम खेलने के बाद। ठीक है। भैया मार फीकी फीकी लग रही है, थोड़ा सा नमक बढ़ा लेते हैं। ये बिल्कुल सही कह रहे हो, एक आध हरी मिर्च का टुकड़ा हो तो स्वाद आ जाए। नहीं है भाई, जैसे तैसे काम चलाओ। अरे अरे सुनो, मेरे झोले में कल की 4-5 रोटियां रखी हैं और एक आध प्याज भी है, चलो सब मिलकर खाते हैं। अड़तालीस घंटे अगर धूप में रहेगा तो मर जाएगा कोरोना, ऐसा सही है क्या? तुम और तुम्हारा व्हाट्सएप। अरे राम राम भैया, कैसे कट रहे हैं दिन, सुना है भौजी बीमार है, तनिक ध्यान रखिएगा, पता नहीं ये कोरोना माई कब धरती से विदा ले। अभी अभी दान देकर लौटे हैं
और यही मनौती मानी कि कोरोना मैया सबके कल्याण करे। अरे भौजी, कोरोना बीमारी है, कौन भूत प्रेत न जो दान दक्षिणा पूजा पाठ से चली जावे, कुछ भी बोलते हैं। नहीं नहीं, कोरोना माई तुम्हारा भी भला करे। चलो राम राम। राम राम भौजी। ए ताला लगाओ खोली पे, साले किराया दे नहीं रहे हैं ये, इनका सामान निकाल के बाहर फेंको सालों का, भागो यहां से सबके सब। जी सेठ जी, हमारे सामान कहीं फेंक रहे हो? रहने दो ना साहब, चुका देंगे सब पैसा। भाग बे। दिन हो गए, पता नहीं क्या हुआ है, कोई काम ही नहीं है। वैसे दोपहर हो गई, काम का कोई असर ही नहीं दिखा। रोज देर से 2 किलोमीटर चलकर आते हैं, इतनी दूर। यहाँ दिन के 11 बजे हुए, तुम सब लोग यहाँ क्यों खड़े हो भाई? सरकारी फरमान है, अपने अपने घरों में रहो। भैया फरमान तुम पर भी लागू होता है, तुम काहे बाहर घूम रहे हो? अरे भैया, हम मेडिकल स्टोर में काम करते हैं, दवा की दुकानों को इस आदेश से फ्री रखा गया है। अली दवा की दुकान वालों का पेट होता है, बाकी जनता ने क्या अपना पेट ताक पर रख दिया है? अबे तुम एकदम बकलोर हो क्या? आदमी अगर इमरजेंसी में बीमार पड़ेगा तो दवा कहां से मिलेगी? आदमी को कस के भूख लगे, घर में अनाज का दाना ना हो तो कहां जाएगा? हमने ना उनसे पूछ करके गलती कर दी भाई, बड़े रो आप, आएंगे ना तुम्हारे चौरा के मामा लोग, लेंगे तुम्हारी कब्र, तब समझ में आएगी, सारे तीर पिछवाड़े बम्बू कर देंगे। इसको ऊपर वाले ने बम्बू किया हो, उसको और कोई क्या करेगा? काम मांगने निकले थे, यहाँ बिन नांगे की सलाह मिल रही है। सारा चांदी तो इन्हीं लोगों का है ना, दवा के नाम पे दुनिया को ठगे जा रहे हैं। अरे ऊपर से 3 दिन हो गए हैं, एक भी रुपए की कमाई तो हो ना पाई है, अब तो जेब भी खाली हो गई, ना कुछ खाने की औकात है ना कुछ पकाने की। सही कह रही है, कल रात को दाल उबाला था उसी में रोटी डुबा के खा लिया, सुबह से कुछ नहीं खाया है, अब तो पेट में भी एंटन होना शुरू हो गया है, इससे ज्यादा दिन ना चल पाएगा। ऐसे तो मरने की नौबत आ जाएगी, ऊपर से ये भी पेट से है। देखो हमारी चिंता मत करो, अपनी अपनी देख लो, हम कैसे भी काट लेंगे, और वैसे भी सरकार ने कुछ तो सोचा होगा, कुछ तो इंतजाम किया ही होगा ना। और ये सब पहले से सोच लेते तो मजा नहीं आता ना, अफरा तफरी नहीं होती, फिर कैसे पता चलेगा कि कोरोना बड़ी बीमारी है, मनोरंजन नहीं होता ना लोगों का। तो कहा हमारी जिंदगी मनोरंजन है? लो इनको पता ही आज चला। और वैसे ना ये बीमारी ज्यादा दिन तक ना चलेगी। काहे? काहे की ये आई है चीन से, जहां बनता है नकली सामान, जब वो सामान 2 महीना नहीं चलता तो ये बीमारी कौन सी चीज है? अरे अरे हाथ दो इसको जरा हाथ, अरे पानी आ रहा है, अरे बहुत ही मुश्किल की घड़ी है भैया। अरे साले कुत्ते की दुम है, कभी सीधी नहीं होगी। इसकी घरवाली का तबीयत खराब हो रही है, देखिए ना पेट से है, रुक जाइए। यार अंकिता, जल्यू जल से भी कुछ नहीं हो रहा है। अभी 2-3 ग्लास गर्म पानी पी लेना, हो जाएगा कॉन्स्टिपेशन ठीक।
रुको लाती हूँ मैं। कैसे पढ़ लेते हैं लोग आज के अखबारों को, और पता नहीं क्या करें, तो पनौती बीमारी आ गई है, आदमी के साथ साथ बिजनेस काम धंधे रोजी रोजगार सबकी लग गई है। तुमने बात की छुट्टी की? अरे अभी हॉस्पिटल स्टाफ को तो ज्यादा रिस्क है ना, तुम एक आध हफ्ते की छुट्टी ले लो। अभी हॉस्पिटल स्टाफ की कितनी कमी है, ऐसे में मैं छुट्टी कैसे ले लूं? और फिर मेरी ड्यूटी तो मैटरनिटी वार्ड में है ना, कोविड वार्ड का स्कोप अलग है। मेरे वार्ड में कुछ कोरोना नहीं आएगा, तुम चिंता मत करो। नहीं आ सकता मतलब, जब साला चीन से इंडिया आ सकता है तो हॉस्पिटल के एक वार्ड से दूसरे वार्ड में नहीं जा सकता, डॉक्टर से पूछ के थोड़ी ना आएगा। अंकिता तुम एक काम करो, तुम ना रिजाइन कर दो, अपन मैनेज कर लेंगे यार। अच्छा चलो, जब होटल अच्छा करेगा ना तब रिजाइन कर दूंगा। हेलो हेलो यार, बद्रासन हाज मोला सब करके देख लिया, कुछ नहीं हो रहा है। तू चौरसिया के ठेले पे गया था? मैं गया नहीं हूँ, तू जाने की सोचो भी मत भाई। भाई उसको क्या मारा है, उसका पिछवाड़ा लाल कर दिया पुलिस ने भाई, उठक बैठक भी कर रही। रुक तेरे को वीडियो भेज रहा हूँ, वीडियो ही वायरल हो गया उसका। वैसे सही हुआ, शर्मा के साथ ऐसा ही होना चाहिए था। और अपना वो मोहल्ले का थाली बजाने वाला भी भेजना मुझे। हाँ रुक रुक, भेज रहा हूँ तेरे को, अभी भेज रहा हूँ, दो मिनट रुक। अरे सिंपी तुम आ गई, कैसी हो? हाय आंटी। हाँ बस अभी जस्ट पहुंची हूँ। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा मैं अभी आती हूँ। हाँ मेरा एक और बैग बच। हाँ हाँ आराम से आराम से। अरे ये कोटा से कैसे आ गई लॉकडाउन में? मैंने व्हाट्सएप पे पढ़ा था कि ये लोग जो इधर उधर जा रहे हैं ना, वही कराएंगे कोरोना। मुझे तो लगता है कि यही लड़की कोरोना है। नहीं महेश, कलेक्टर साहब ने बस भेजी थी कोटा छोड़ने, बस वैसे ही आई। अरे अंकिता देखो ना, जाते समय कैसे सलवार सूट में गई थी, आई है शॉर्ट पहनकर। पता नहीं लड़कियों को क्या हो जाता है बड़े शहर जाकर। सही नमस्ते अंकल। नमस्ते नमस्ते बेटा। ऐसी बात नहीं है, बहुत अच्छी लड़की है, और फिर पढ़ाई में भी कितनी अच्छी है। तुम्हें तो कितनी तारीफ करते थे उसकी पहले। हाँ मदर टेरेसा जो बनने वाली थी। तुम वो सब छोड़ो, तुम पुष्पा को बोलकर पानी क्यों नहीं गर्म करवा रही हो? महेश तुम्हारा ऑब्जर्वेशन कितना खराब है। पुष्पा की छुट्टी मैंने पिछले हफ्ते ही कर दी थी, तुम्हें दिखाई नहीं दिया? नहीं मुझे तो सब कुछ पहले जैसा लग रहा है। पहले जैसा लगने में ना मैंने बहुत मेहनत किया है। तो कुछ चाय ला लो बस। और सुनो, राजेंद्र भाई का कॉल क्यों आ रहा था बार बार, क्या कह रहे हैं? कुछ नहीं यार, रेस्टोरेंट के किराए के लिए बोल रहे थे। अब पता नहीं कब तक बंद रहेगा ये सब, क्या बोलूंगा उनको। अच्छा सुनो, 5 मिनट में बस ये सब्जी वाली गैस बंद कर देना, ठीक है? मैं जल्दी से ना के आ रही हूँ। हेलो। हाँ हाँ राजेंद्र भाई, अरे 21 दिन का ही तो है ना, उसके बाद तो खुल ही जाएगा, और अभी तो सब बंद है आपको। हाँ जैसे कुछ होगा मैं आपको बताता हूँ, मैं जल्दी करता हूँ कुछ। ठीक है राजेंद्र भाई, ठीक। अरे अंकिता तुम्हारा फोन बज रहा है यार। हाँ उठा रही हूँ। हेलो पुष्पा। हेलो मैडम जी, मैं कल काम पे आ जाऊं क्या? वो आपने पिछले हफ्ते यूं ही काम से छुट्टी दे दी थी, तो मन में ना एक डर सा बैठ गया था। मैडम जी मैं आ जाऊं? काम तो अभी क्यों, क्या हुआ, कैसा डर?
मैडम जी मतलब आप जानती है ना कि हम गरीब परिवार के हैं और ऊपर से हमारे मर्द को ये दमे का बीमारी है। ये कारण डर के वजह से रात भर नींद भी नहीं आई और खाना भी नहीं पका पाया मैडम। अरे नहीं पुष्पा, ऐसे मत डरो, कुछ नहीं होगा। बस कुछ बातों का ध्यान रखना है तुम्हें, जैसे घर में साफ सफाई रखना, बार बार अपने हाथ धोते रहना, और वो जो तुम्हारा मर्द है ना उसके ज्यादा आसपास नहीं फटकना तुम्हें, क्योंकि वो अस्थमा का पेशेंट है और अभी कुछ दिन पहले उसका अस्थमा बढ़ा हुआ आया था ना, इसलिए ज्यादा नहीं जाना उसके पास। पर खाना क्यों नहीं बनाया तुमने? जो पैसा दिए थे वो तो बकत भी बकत के लिए रखे हैं और राशन वगैरह तो सब खत्म हो गया। अरे हाँ, जो हमारे घर के बगल में गीतांजलि जी रहती है ना, उनकी गाड़ी राशन बांटने आती है तुम्हारे वहाँ, मैं उनसे पूछ के देखती हूँ अगर वो तुम्हारे घर पे पहुँच जाए, ठीक है? जी दीदी, बहुत बहुत मेहरबानी, अगर आपका साथ नहीं बना रहे ना तो ये महामारी तो ऐसे ही निकल जाए ना। कैसी बात करिए। अच्छा चलो, मुझे अब जल्दी हो रही है, अस्पताल निकलना है। मैं हाँ तो रख दो यार। सुनो, वो ओम प्रोविजनल स्टोर खुलता है क्या? नहीं, अभी तो केवल मेडिकल स्टोर्स ही खुल रहे हैं और तुम्हें सिगरेट नहीं मिलेगी अभी कहीं पे। यार अंकिता, मैंने सिगरेट का कहाँ बोला, तुम भी ना कुछ खुद ही सोच लेते हो। तो सुनो, आज ना जरा बात करना छुट्टी की, क्योंकि सिविल लाइन्स में 3 केसेस निकले हैं सुबह। तुम कब गए सिविल लाइन्स? अरे व्हाट्सएप पे अपडेट आया यार। पता नहीं काम हर के कैसे। डॉक्टर नहीं, अरे ओ मैडम जी, मेरा देखिए, इसको अचानक चचकी का दर्द उठा है मैडम जी, बहुत ही खराब हालत है, आइए ना। मैडम जी देख लो जरा। कोरोना जांच हुआ क्या इसका? नहीं, मैडम जी इसको चचकी का दर्द। अच्छा ठीक है, पीछे हो जाओ पहले। देखो मरीज का ना पहले कोरोना जांच होगा, उसी के बाद इलाज शुरू हो सकता है। ये बीमारी ना बड़ी खतरनाक है, ऐसे ही नहीं इलाज कर सकते हम, सावधानी बरतना भी जरूरी है। अभी स्टाफ में से कोई आता है, इसका सैंपल लेगा, रिपोर्ट आएगी, उसी के बाद इलाज शुरू होगा। समझ में आई? तू ना ज्यादा ज्ञात मत बन, समझ में आई? बैठ उधर जाके, मास्क लगा ऊपर। मैडम जी क्या बोले कि हमें बीमारी हुई है। अब क्या होगा? भी महीना भर पहले ये होटल कितना गुलजार था, शहर के तमाम बड़े बड़े सेठ, कलेक्टर, जज और उनके घर वालों का तांता लगा रहता था। हमारे हाथ के बने खानों का ऐसा चटकारा लेकर के स्वाद लेते थे। अब कैसा खाली खाली है सब। 3 जाने इतने बड़े होटल में भटकती रहती हैं, कोई आता नहीं, ना ही किसी से मिलना हो पाता और ना ही किसी की खबर आती। टीवी वाले जो दिखाए बस वही सब देखो। मैंने बीमारी को भी कलमा पढ़वा दिया, उसका भी धर्म निकाल दिया। अबे सुलेमान, अबे ये तो तुमसे भी बड़े मौलवी निकले, इन्होंने कोरोना की सुन्नत करवा दी, उसको कलमा पढ़ा दिया। गजब है भाई, टीवी वाले आके कहते हैं पूछता है भारत, पूछता है भारत, पूछता है भारत। रघु भैया काहे चिचिया रहे हो, हमको तो बहुत मजा आ रहा है, सब एक दूसरे पे पिले पड़े हैं। अरे अभी कुछ दिन पहले टीवी वालों अंताक्षरी खेल रहे थे और दुनिया समाचार देख रही है, प्रचार पर प्रचार आ रहा है और इनका तनखा भी बन रही है। अरे आग लगे इसको, इस कोरोना को भाई,
अपनी खोली छोड़कर यहाँ होटल में रहना पड़ रहा है। अकेले होते तो कोई बात ना थी, पर बच्ची को लेकर न जाने कब तक ऐसे भटकते रहना होगा। रघु भैया, जब इस शहर में सब कुछ बंद था, ना कोई काम, ना रहने के लिए कोई जगह था, तब भी आप मुझे अपने पास रखा था। बहुत मेहरबानी काका, बहुत मेहरबानी। अरे वो तो महेश भैया की मेहरबानी की मना नहीं किए, पर पता नहीं क्यों आज फोन नहीं किए। सुबह से दो बार लगाए, उठाए भी नहीं। देवता आदमी है वो, होगा कौनो काम। अरे वैसे किधर है रानी, आवाज नहीं आई उसकी बहुत देर से। अरे वो अंदर रूम में है, अंदर कर रही है। बहुत समय बाद ये काम पटरी पे आ रहा था, न जाने कौन सी आफत आ गई। बाबा बाबा बाबा, देखो मैंने ड्राइंग बनाई। अच्छा एक बात बताओ, स्कूल कब खुलेंगे? परीक्षा को तो एक महीना ही है। हाँ बेटा, परीक्षा तो है, तो उसके लिए अभी और अच्छे से तैयारी करनी होगी ना बेटा। ये छुट्टी इसीलिए तो मिली है कि सब लोग अच्छे से तैयारी कर लें। अच्छा और माई कब आ रही है? बेटा जब ट्रेन चलने लगेगी ना तब आएगी माई। रानी बेटिया, मुझे भी ये करने सिखाएगी क्या? हाँ हाँ, आजो आजो, ये देखो, ये लो पेंसिल भी लो। अरे हर रोज इतनी मौतें, डॉक्टरों की मौत, न जाने बाकी गरीब अपने खुली पे क्या कर रहे होंगे। अरे सुलेमान, ये क्या बावसी डरा दी हो, कैसे उठाते हैं इसे? लो भैया, ऐसे पकड़ो और ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ। ठीक है लाओ। हाँ रामकली। बाबा माई का फोन आया है। हाँ हाँ ले, बात कर बेटी। माई कैसी है तू, देख मेरे क्या बनाया। बहुत सुंदर है रानी, तेरी पढ़ाई कैसी चल रही है? माई पढ़ाई तो फर्स्ट क्लास चल रही है, होमवर्क तो मैं सारा कर लेती हूँ, पर परीक्षा का ना एक महीना है, पर उसके लिए ना बाबा जम की तैयारी करा रहे हैं। और लला कैसा है, तू कब आ रही है? लला ठीक है, बस अपने बाबा से बात करा दे। हाँ आराम के लिए बोलो। सुनो थोड़े पैसे भिजवा दो, लल्ले की तबीयत बहुत खराब है, 3 दिन से लेकर अस्पताल में ही पड़े हैं हम। अरे तू मुझे बताया क्यों नहीं? बताना ही नहीं चाहते थे, पर मजबूरी जो ना कराए। तुम बस वापस आ जाओ, तुम कुछ भी नहीं जानते, हमसे यह रहा नहीं जा रहा है। अरे हुआ क्या लल्ला, डॉक्टर साहब ने क्या बोला? डॉक्टर साहब के दर्शन हो तब कुछ पता चले ना, अकेली औरत को देख कर यहाँ कोई कुछ पूछता ही नहीं है। सबर रखो रामकली, भैया से भी पैसे कैसे मांगे, उनका खुद होटल में अकाल पड़ा है। मैं कुछ नहीं जानती, ये शहरों वाली बीमारी है, भगवान ना चाहे तुम्हें कुछ हो गया, रानी को कुछ हो गया तो हम क्या करेंगे यहाँ, हम अकेले हैं। और हम कह रहे हैं अगर लल्ले को कुछ यहाँ हो गया तो हम भी अपनी जान दे देंगे। अरे अरे रामकली सुनो तो, काट दिया, लल्ले का चेहरा तो दिखा देती है, कैसे ना घबराए सुलेमान, लल्ले का चेहरा तक नहीं देखा। रघु भैया एक रास्ता है, बिल्किस ने बताया था कि गांव के बस स्टैंड है ना जो हमारा बाहर से, वहां जो बस स्टैंड है वहां एक एजेंट खड़ा रहता है जो हम सबको लेके जाएगा गांव पे। अरे तो चुप क्यों था, बोला क्यों नहीं? अरे भैया वो क्या है ना कि वो दुगने पैसे मांग रहे हैं और हमारे पास तो पैसे ही नहीं है ना। ये बात भी है। रघु भैया महेश भैया से पूछ के देखो ना। कहा बात करे साहेब, पता नहीं ये क्या हो गया है इनका, उनके कैसे कैसे करेंगे। करो करो ना भैया, अब मुश्किल की वक्त है। करते हैं सुलेमान।
राम राम भैया। हाँ रघु बता। भैया वो कुछ नहीं, एक बात करनी थी भैया। बोलो वो, बोलो। थोड़े पैसे की जरूरत थी, मैं आगे काम करके चुका दूंगा, और गांव भी जाना पड़ेगा भैया। अरे ऐसे अचानक क्यों? अच्छा तू रुक वहीं, मैं आता हूँ। पर भैया बाहर तो लॉकडाउन है ना। मुझे पता है, मैं करता हूँ कुछ, मैं आता हूँ तुम्हारे पास। ठीक है भैया। मास्क ले लिया ना माँ? हाँ बेटा ले लिया। गुड, मैं जा रही हूँ, खाना खा लेना। हाँ हाँ ओके। अरे गीतांजलि दीदी नमस्ते। अरे महेश भाई नमस्ते, कैसे हैं आप? इस लॉकडाउन में सब ठीक ठाक? मैं ठीक हूँ, बस सब चल रहा है। आप बताइए आपका एनजीओ कैसा चल रहा है? एनजीओ तो बहुत अच्छा चल रहा है। इस कठिन समय में लोगों की मदद करके संतुष्टि होती है। उनकी मदद करने वाला और है ही कौन? हाँ ये तो सही कह रही हैं आप, और आप एकदम इंस्पायरिंग हैं। मैं तो बोल रहा था कि आज के जनरेशन को आपसे कुछ सीखना चाहिए। खैर आप राशन बांटने कब निकलेंगी? बस अभी 15 मिनट में। आप भी चलेंगे क्या? हाँ चलना तो मैं चाह रहा था, अगर आप मुझे मेरे होटल तक उतार दें तो। लेकिन आपके साथ तो नुमैर भाई भी होंगे ना, बाहर अलाउ करेंगे वो एक साथ तीन लोगों को? अरे आप आइए तो। ठीक है मैं आता हूँ। बाय माँ। बाय नुमैर, आज हमारे साथ महेश भाई भी आएंगे, चलो। ठीक है। छोड़ा यहाँ पे, एक मिनट। कौन सा महीना है इनका? मैडम जी 8वां महीना है, बहुत बुरी हालत है। नहीं नहीं लेके नहीं, ऐसे बैठ के रहिए, अभी कुछ करती हूँ, एक मिनट। श्याम जल्दी क्यों कॉल ला यहाँ पे? हाँ जल्दी, एक मिनट। क्या हो रहा है यहाँ पे? हाँ ये क्या कर रही हो तुम? मास्क लगा पहले अपना। इलाज डोंट यू नो द प्रोटोकॉल? इलाज से पहले मरीज का कोरोना टेस्ट होना जरूरी है। लेकिन डॉक्टर अभी उसकी हालत देखिए, वाटर पोस्ट हो चुका है, लेबर में जाना पड़ेगा बहुत ही जल्दी। बेचारे से सांस भी नहीं ले जा रही है, तड़प रही है ऐसे दर्द में। एक मिनट बस। संकिता ये समय भागक होने का नहीं है, अगर ये इन्फेक्टेड हुई ना तो तुम भी हो जाओगी और साथ में हम सब भी। एक इंसान की जान बचाने के चक्कर में मैं हम सबकी जिंदगी रिस्क नहीं डाल सकती। भावनाओं की कोई बात नहीं, ये तो हमारा फर्ज है ना। और आप देखिए तो सही मैम उसकी हालत, अगर उसके उसके बच्चे की जान हमारे हाथ में अभी तो मैं इसको ऐसे कैसे छोड़ सकती हूँ यहाँ पे। प्लीज जल्दी डॉक्टर कुछ करिए। अपना फर्ज निभा तो रहे हैं, अपना फर्ज निभा रहे हैं ना हम लोग। पीपी किट्स नहीं है ना, फिर भी इलाज कर रहे हैं ना पेशेंट्स का। पता नहीं क्या बीमारी है ये जिसका इलाज ही समझ में नहीं आ रहा है। और हालत देखो इनकी, पता नहीं कहाँ से आए हैं, साफ सफाई में रहते भी थे या नहीं पता नहीं, हाथ के खांस रहे हैं ये लोग। मास्क लगाओ सबके साथ, इन्हीं की वजह से तो फैल रहा है कोरोना। बस एक मिनट डॉक्टर, ये सब मैं अभी कुछ नहीं जानती, हमें जल्दी कुछ करना पड़ेगा। देखिए उसकी हालत, प्लीज डॉक्टर जल्दी। तुम नर्सेस का ना यही प्रॉब्लम है, 3-4 साल होते नहीं इस प्रोफेशन में, अपने आप को ना डॉक्टर समझने लगते हैं। फाइन जो चाहे वो करो, पर एक बात कान खोल के सुन लो, इसमें मेरा या हॉस्पिटल का कोई लेना देना नहीं है। You are doing it at your own risk. बस एक मिनट रुकिए। शाम जल्दी इनको उठा के ले चलो लेबर रूम में जल्दी। बस आराम से उठिए। आ जाइए। पैसे का तो ठीक है रघु, पर तुझे घर क्यों जाना है? 3 दिन से लल्ला बीमार है भैया, और बीवी भी बहुत परेशान हो रही थी। अभी फोन आया था, रो रही थी। हाँ तो कोई है नहीं क्या वहाँ उसका ध्यान रखने के लिए? माँ बाप बूढ़े हैं भैया, और फिर उनके पास पैसे भी खत्म हो रहे हैं। मैं आगे काम करके चुका दूंगा सारे पैसे आपके, पर अभी तो गांव जाना ही होगा। पता नहीं ये लॉकडाउन कब तक चलेगा।
जगह भी तो रेंट पे है, केसेस भी बढ़ रहे हैं, ट्रेनें भी बंद हैं, कहीं बंद ही ना करना पड़ जाए दुकान को। अरे नहीं भैया, अब देखिएगा हम कैसा पहले जैसा बना देंगे इस होटल को। जैसे ही सब ठीक होता है ना, तो अपने आप वो चाइनीज काउंटर खोलेंगे। सुना है लोगों को बहुत पसंद आता है। हाँ हाँ, लोगों को बहुत पसंद है, लेकिन तू वापिस आएगा ना? हाँ भैया, पक्का? हम पक्का आएंगे भैया, और आएंगे तो यहीं आएंगे, नहीं तो समझ लीजिएगा कहीं मर खप गए, और मैं पक्का आपके पैसे लौटा दूंगा। बात पैसे की नहीं है रघु, पैसे तो तुम देर ना सवेर लौटा ही दोगे, मगर तुम्हें ढूंढने में मैंने कितनी मेहनत की थी। तुम्हारे शहर जाकर अलग अलग होटल में ढूंढकर 15 लोगों में से ट्रायल लेकर मैंने तुम्हें ढूंढा था, ताकि शहर को ऑथेंटिक टेस्ट दे सकूं, पर वो सब अब किसी फायदे का नहीं। तो कोई बात नहीं, तुम अपने घर का ध्यान रखो। जी भैया। रानी, ओ रनिया, जल्दी जल्दी हाथ चला, सामान बांध, गांव जाना है। गांव? पर काहे? अरे काहे कहां, सब बाद में बताएंगे रानी, अभी जल्दी जल्दी चल। अच्छा रुको, मुझे अपनी आंखें दादी को लेने दो। अरे ये गुड्डे गुड़िया छोड़ रानी, अभी समय नहीं है। ये गुड्डा गुड़िया नहीं है, ये अंकिता दीदी है, अंकिता दीदी समझे। अच्छा ले ले और जल्दी चल। अरे रानी, ये अंकिता दीदी क्या करती है तुम्हारी? ये तो नर्स है। अच्छा, किसने बताया तुझे? बाबा ने। भैया ये चाबी। रघु ध्यान रखना अपना, और इसका भी। ये लो पैसे, कुछ रास्ते में काम आएंगे। रानी बिटिया, ये लो अपनी मम्मा को देना पैसे, किसी और को नहीं। हाँ जी, थैंक यू आंटी। ठीक है, बहुत धन्यवाद भैया। अरे तुम भी हो सुलेमान, जा रहे हो? हाँ भैया। ये आखिरी पैसे हैं मेरे पास, लो रख लो, काम आएंगे तुम्हें भी। ध्यान रखना तुम लोगों। बाय भैया। दीदी आप यूं ही खाना तो पहुंचाती रहेंगी ना? दीदी पुष्पा पूछ रही है कि इनको राशन मिलता रहेगा ना? हाँ, तुम लोग चिंता मत करो, राशन मिलता रहेगा, और अगर मैं खुद नहीं आ पाई तो मेहर तो आ ही जाएगा। मेहरबानी दीदी, सब आप ही की कृपा है। दीदी वो दरअसल हमें राशन की थोड़ी कमी हो रही है। क्यों ना मैम, क्या कम पड़ रहा है? दीदी चावल लगभग 10 किलो बचा है और थोड़ी सी दाल बची है, लेकिन मुझे लगता है कि 2-3 दिन में सारा खाना खत्म हो जाएगा। मैंने डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर साहब को लेटर लिखा है, जवाब आने में थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक मैं अपने घर से राशन अरेंज करवा लूंगी, तुम उसकी चिंता मत करो। तुम बस इसका ध्यान रखो कि किसी को कुछ कम नहीं करना चाहिए। जी दीदी, आप पे तो पूरा ही भरोसा है, लेकिन दीदी एक बात आपने भी देखी होगी कि यहाँ पर सब लोग बिना मास्क के घूम रहे हैं, सब एकजुट होकर बैठे हैं, कोई हाथ नहीं धो रहा, इस हिसाब से तो कोरोना और फैलेगा ना? मैं तुम्हें की परिस्थिति भी समझो ना, इतनी छोटी सी जगह में रहते हैं, कहाँ से सोशल डिस्टेंसिंग करेंगे? हम बस इनको ये बताते रहेंगे कि क्या करना है। अब इस कठिन समय में उनकी मदद करने वाला और है कौन? हम ही है, हमें इनकी मदद करती रहनी चाहिए। गाड़ी की डिक्की में लाइफ बॉय की डिक्की पड़ी है, सब में बाट आते हैं, मैं निकालती हूँ, तुम बाट आ।
जी मैं बाहर दूंगा। और क्या चल रहा है चाचा, थोड़े मायूस लग रहे हो। साहब दिन भर इसलिए मेहनत करते थे कि कभी भूखे ना सोना पड़े। मेहनत तो हर आदमी ही करता है, सबका अपना अपना भाग्य है, फिलहाल तो बस इस महामारी से लड़ना है। मेहनत कस कभी हाथ नहीं फैलाते, ये लॉकडाउन ने तो हमको उस पे भी मजबूर कर दिया है। सही बात कहते हो, अब क्या ही कह सकते हैं इस बारे में। पहले पता होता तो मुल्क चले जाते। अरे भैया भैया, बहुत बड़ी गलतफहमी में जी रहे हो, ये महामारी हर जगह फैली हुई है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन अमीरों के शहरों में है। आप इस बात की खुशी मनाइए कि यहाँ कम से कम टेस्टिंग तो हो रही है, वरना वहां पे लोग इस बीमारी को कितनी गंभीरता से लेंगे हमें क्या पता। इस मुश्किल दौर में आप अपनी मानसिक स्थिति का खूब ख्याल रखिएगा। मेरे को इतनी जानकारी कहाँ से मिली बे? भैया मैं एनजीओ में काम करता हूँ, और वैसे भी इतना तो आप सभी को मालूम होना चाहिए। अब भैया पहले पता होता तो ऐसे शहर पे बोझ ना बने होते। ऐसा मत कहिए, कौन जानता था कि ऐसा कुछ हो जाएगा। आप लोग इतनी चिंता मत कीजिए, बस मास्क लगाइए, हाथ धोते रहिए और ज्यादा लोगों से मुलाकात मत कीजिए। जैसे वो कहते हैं ना, 2 गज की दूरी मास्क है जरूरी। अब चलिए अपना मास्क पहन लीजिए। मास्क है जरूरी, बड़ी मेहरबानी। अरे अरे कहाँ की मेहरबानी दीदी, इतना तो करना ही है, आप ऊपर वाले को मुंह भी तो दिखाना है। चलिए चलिए हम चलते हैं, बाकी जगह भी जाना है। नमस्ते। राधा अब क्या करें, प्रेशर राकेश आ रहे होंगे, हम उन्हें कैसे समझाएंगे कि सेठानी ने 3 महीने का एडवांस मांगा है। कुछ तो उपाय निकालना पड़ेगा उन्हें समझाने के लिए। अरे मैं क्या ही बताऊं, और सेठानी को भी क्या हो गया, पहले ऐसे कभी नहीं किया था। कुछ तो सोच ही लेंगे। अरे अरे वो लोग आ गए। आओ भैया आ जाओ। बहुत अच्छा हुआ भैया कि तुमने हमें सहारा दिया इस समय जब हमारे कूली कारी करवा दी। बाबूजी थोड़ा पानी पिला दो। अब भैया बिल्कुल ना ही घर समझो। पता नहीं अब कैसे और कब तक ऐसे ही रहना होगा, वो भी तो अस्पताल में ही है अभी, कल छुट्टी होगी उसकी। भैया मुझे आपसे कुछ कहना था। अब बोलो पट्टो। यह ऐसा है कि सबका एक ही हाल है, जब आपसे बात हुई उसके बाद हमारे सेठानी आए थे और उन्होंने 3 महीने का एडवांस मांगा है, वरना खोली खाली करनी होगी। अरे ये आप क्या बोल रहे हो, अगर ऐसी बात ही तो फिर हमें उनके साथ रहने के लिए क्यों बुलाया। आप शांत हो जाइए, सेठानी जी आज ही हमें धमका कर गई है। लगता है कि ये नहीं चाहते कि हम उनके साथ रहें। नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है। तो क्या तुमने यहाँ पर हमें पैसे के लिए बुलाया था? ये पैसों की बात नहीं है, वैसे ही मैंने सेठानी से 1 हफ्ते का समय मांग लिया है। अरे 1 हफ्ते में कौन लॉटरी लग जाएगी भैया। बट्टू ए बट्टू जरा बाहर आना। आ रहा हूँ सेठानी। हाँ तनिक पीछे हो पहले। हाँ सुनो, हम कह दे रहे हैं एडवांस का किराया कल सुबह तक दे देना, वरना। और ई का उन लोगों को घर पे रोका है, सारी बीमारी यहीं फैलाओगे क्या? गांव वाले हैं, बस आज रात के लिए यहाँ रह रहे हैं। पैसों के बारे में आपने तो 1 हफ्ता दिया था ना। हाँ हाँ कहा होगा, अब हम ही 1 दिन कह रहे हैं। रिठानी जी हम आपके खोली में 2 साल से रह रहे हैं, हर महीने किराया वक्त पर भर दिया है, पैसों का इंतजाम करने के लिए 1 दिन दीजिए, बड़ी मेहरबानी होगी। समय चाहिए तुम्हें? चलो दिया समय, कल शाम तक का समय ले लो। और कल शाम तक कैसे होगा? अब वो सब हमें नहीं पता, हमें पैसों की जरूरत है कोरोना के समय पे, अगर कल शाम तक दे सकते हो तो ठीक, वरना खोली खाली कर देना। चलो भाई राम राम।
यही बोल के हमारी भी गोली खाली करवाई थी। शांत हो जाइए भैया, अभी खाना खा लो, कल के कल देखेंगे। अरे रघु भैया जल्दी चलो, 8 बजे एजेंट चला जाता है बस स्टॉप से। हाँ हाँ आ रहा हूँ सुलेमान। रघु काका आप इस समय कहाँ जा रहे हो? अरे वो एक एजेंट है जो बस का इंतजाम कर रहा है, उसी के सहारे गांव जाने की व्यवस्था करने की कोशिश कर रहे थे। अरे तो हम लोग भी उसमें लथपथ कर चल जाएंगे अगर जम जाए तो, हमारा भी खोली छूट गया है। ठीक है बात करता हूँ, लेकिन जितना बनता है वो उससे दुगना मांग रहा है। अरे ले ले बस घर तक पहुंचा दो। ठीक है थोड़ा सब्र करो, अभी एजेंट साहब आते ही होंगे। चाचा चाचा चाची कहाँ है? बस आ रही है। कैसी हो रानी बिटिया? अरे एजेंट साहब भी आ गए। साहब ये 15 लोगों के बस का किराया है, सबकी बची खुची खून पसीने की कमाई का, अब हमारी मझधार में फंसी जिंदगी या आपकी नैया के हवाले। हार उतार देंगे जी, भरोसा तो रखो हम पर है। अरे जैसे वो रघुराज को निषादराज ने पार उतारा था ना है? अरे कल ही तो देखा मैंने वो रामायण, वो अपने ना टीवी पे आ रहे थे, वही से मुझे प्रेरणा मिली कि आप सबकी नैया पार लगा दे। लॉकडाउन में ना सबको संस्कारी बना के रखेगी अपनी सरकार। बहुत धार्मिक आदमी लगते हैं। तभी तो आप सबकी सेवा में लगे हैं, एक बार आप सबकी नैया पार लगा दे फिर हम भी झोला उठा के चल देंगे हरिद्वार। पैसा थोड़ा ज्यादा नहीं ले रहे हो भैया? अरे वो बहन लॉकडाउन में ना सब बंद करो तो सरकार ने, वो तो हमने सोचा तुम गरीबों को अपने घर पहुंचा दो है, बस चल रहे ना चोरी चुपे, और मान लो कहीं नाके पे को पकड़ भी ले तो पैसे देने के नहीं, एकदम वाजिब दाम से, तुमको चलना है तो चलो वरना जय श्री कृष्ण। चलना है भैया चलना है। हाँ भैया हाँ भैया, बस ये बता देते कि कब कहाँ आना होगा तो। अरे वो रेलवे स्टेशन वाले जो बस स्टैंड है ना वहां ना सुबह 6 बजे पहुंच जाना, ये लो बस और ड्राइवर का नंबर है संभाल के रखना, मैं तुमको वहां कल मिल लूंगा। आप रहेंगे तो थोड़ा हिम्मत रहेगा। अरे हाँ हाँ भाई मैं तुमको वहां मिल लूंगा, टेंशन मत ले। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। लो भाई सब मुल्क पहुंच जाएंगे। रोटियों का भी बंदोबस्त करना होगा, कुछ रोटियां पका लेते हैं, बिना रोटियों के सफर काटने में मुश्किल हो जाएगी। हाँ सही कह रही हो भाई, गांव पहुंच जाएंगे। हाँ राजेंद्र भाई मैं तो दे ही दूंगा ना, और कुछ दिन में खुल जाएगा ये, अभी तो पूरी कमाई बंद है राजेंद्र भाई, और ऊपर से लोन का इंस्टॉलमेंट चल रहा है, आप तो अपने हैं, आप ऐसे करेंगे तो कैसे चलेगा? अरे यार महेश यार मेरे भी खर्चे हैं यार, मैं रेंट कैसे माफ कर दूं? अगर दुकान कंटिन्यू करनी है तो 2 साल की लीज करवा लो, नहीं देख लो और भी लोग हैं, एक तो रेलवे स्टेशन के सामने की जमीन प्राइम लोकेशन, तुम देख लो क्या करना है। हाँ राजेंद्र भाई बात सही है आपकी, प्राइम लोकेशन है पर... यार महेश तुम सोच के बता देना यार। ठीक है राजेंद्र भाई ठीक। अरे सिंपी तुम सिगरेट पीती हो? अरे अंकल आप मैं तो बस ऐसे ही, वो एक्चुअली मम्मी को पता है? स्ट्रेस, मम्मी को मत बताना आप प्लीज, वो तो स्ट्रेस हो रही थी थोड़ी सी इसलिए टेंशन। तुम्हें किस बात की? आइसक्रीम खाने के लिए नहीं मिली होगी? वेरी फनी, मैं 18 साल की हो गई, यही लॉकडाउन ना बहुत मेहनत की थी मैंने जेई के लिए, और जैसे ही थोड़े बहुत रिजल्ट्स दिखाई देने लगे बस सब बंद, एग्जाम्स भी पोस्टपोन हो गए हैं, एक ही अटेम्प्ट बचा है मेरे पास और टाइम निकलता जा रहा है, ये पैंडेमिक खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है, फील सो हेल्पलेस यार। अब तो IPL भी कैंसिल कर दिया हम लोगों ने, ऐसे कोई करता है क्या? IPL भी बंद हो गया।
वैसे आप क्यों इतने परेशान लग रहे हो? आपकी तो लाइफ सेट है ना, अच्छा खासा। नहीं यार, बंद हो गई। जब से लॉकडाउन लगा है ना, तब से एक भटकती आत्मा नहीं आई है वहां। और अब रघु भी जा रहा है, पता नहीं रेंट कैसे भरूंगा मैं। कुछ समझ नहीं आ रहा यार। अच्छा वैसे सिगरेट कहां से मिली तुम्हें? ओ ये तो मैंने लॉकडाउन से पहले ही स्टॉक कर ली थी। मुझे भी कर लेनी चाहिए थी। अच्छा एक है क्या तुम्हारे पास एक्स्ट्रा? हाँ बिल्कुल, मिल सकती है। हाँ हाँ श्योर। वैसे मिजरी लव्स कंपनी ना, बस आपकी मेरी नहीं, सबकी लाइफ कोलैप्स हो रही, बिल्कुल डिस्टोपिक मूवी की तरह। हाँ यार एकदम झंड हो गई है। अच्छा वैसे थैंक यू। हाँ अरे अंकल अब मुझे क्या थैंक यू बोलो, अब ऐसे वक्त पे हम लोग एक दूसरे का सपोर्ट नहीं करेंगे तो कौन करेगा ना। और वैसे भी हमारी सिचुएशन तो बाकियों से काफी बेटर, एटलीस्ट हमारे पास दो वक्त का खाना, सोने के लिए बिस्तर, इनफैक्ट हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे लव्ड वंस तक हैं, जैसे मेरे पास मम्मी पापा, आपके पास अंकिता आंटी, यही कुछ ही दूरी पे मजदूर पैदल घर का रास्ता तय कर रहे हैं धूप में। माँ तो कह रही थी कि कितनों ने हफ्ते भर से खाना नहीं खाया है, पानी तक नहीं पिया है, पीपल आर डाइंग ऑफ द डिजीज। हाँ मैंने तो सुना कुछ लोग तो अपने फैमिली मेंबर्स को लास्ट टाइम देख भी नहीं पा रहे हैं। एग्जैक्टली तो मैं तो कहती हूँ कि अपनी प्रॉब्लम्स महीने दो महीने में निकल ही जाएंगी। द बेस्ट वी कैन डू एट अ टाइम लाइक दिस इज एक्सेप्ट आवर फेट। और ऑप्शन भी क्या है ना? सही कह रही हो तो। अब मैं सब हमेशा कुछ तो हमारे हाथ में हो नहीं सकता ना। शिट लेट हो रहा है, पापा ढूंढते होंगे। बाय। हाँ ठीक है बाय, कल फिर मिलते हैं, मैं सिगरेट दे दूंगा तुम्हारी सब। अरे अंकिता आ गई, तुम पापड़ खाओगी खिचड़ी के साथ? हाँ बस अभी 2 मिनट में बनाती हूँ। अरे नहीं नहीं बैठो, मैंने सोचा मेरी बीवी दिन भर इतना काम करती है तो मैं भी उसकी कुछ हेल्प कर दूं, तो मैंने खिचड़ी और पापड़ बना दिया। ये लो। तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? हाँ हाँ सही हो गई है। अच्छा फिर रेस्टोरेंट का क्या हुआ? देखते हैं यार अब क्या हो सकता है, लेकिन रघु जा रहा है। रघु जा रहा है मतलब? अभी तो बस वगैरह कुछ नहीं चल रहा है, जाएगा कैसे? वही कहा मैंने उसे, लेकिन उसने बोला कि किसी एजेंट वगैरह से बात की है उसने, और राजेंद्र भाई भी नहीं मान रहे हैं, तो मैं उसको रोक के भी क्या करूंगा। राजेंद्र भाई से बोलो ना, सब सेम सिचुएशन में, थोड़ा तो समझो। अरे बोला मैंने उन्हें, लेकिन नहीं सुन रहे हैं यार। कोई बात नहीं। अच्छा सुनो। हाँ बोलो ना। मुझे कहना था कि कल से मेरी ड्यूटी कोविड वार्ड में लग गई है। क्या
यार मैंने सुबह सुबह बोला था तुमको अंकिता तुम छुट्टी ले लो, तुमने बोला था तुम छुट्टी ले लो कि फिर क्यों ऐसे कर। अच्छा समझ गया, मैं समझ गया। अभी बहुत मुश्किल की घड़ी चल रही है ना, हम एक दूसरे की मदद नहीं करेंगे तो कौन करेगा, है ना अंकिता? यू आर अ रियल हीरो। और इतनी मुश्किल से मैंने पापड़ बनाया, तुम पापड़ क्यों नहीं खा रही हो? लो पापड़ खा लो। तुम्हें ना मैं जब भी खाना बनाता हूँ तुम्हें लगता है मैंने जला दिया, ऐसा कुछ भी नहीं था, बस साइड से उठ के मैं भी तो खा रहा हूँ। सुनो ना, तुम हंसती हुई बहुत अच्छी लगती हो। सुबह से दोपहर हो गई है भैया, कब आएगी बस? के तो देखो ना। हाँ बहन। अरे सुलेमान देखो तो क्या कह रही है। ये नंबर स्थायी रूप से सेवा में नहीं है? अरे कल तक तो था। रघु भैया कितना कमीशन लिया है हम लोगों को लूटने में यार। अरे देखो भाई हमने कुछ नहीं किया, हम बीमार बच्चे की कसम खा के कह रहे हैं अपने। रघु भैया ऐसे इल्जाम मत लगाओ, वो भी तो हमारे साथ फंसे हैं। आज फंसे हैं कल इनके खाते में पैसा आ जाएगा। रघु भैया सीधे सीधे सबका पैसा लौटा दो। अरे कहां से लौटा दे, ये हमारी तलाशी ले लो जो एक भी रुपए निकल आए। ये जेब में 1000 रुपए पड़े हैं जो साहब ने दिए थे कल सफर के लिए। ये मोटरी में रोटियां पड़ी हैं। हमें क्या पता था ये महामारी में भी गिद्धमे नोचने को बैठे हैं। अब क्या करेंगे भैया? बाबा तुम रो नहीं, बस नहीं है तो बस के बिना भी तो जा सकते हैं। मतलब पैदल? पगला गए हो का? पैदल पैदल कैसे जाओगे, पता नहीं है का कितनी दूर है पैदल। अच्छी सही कह रही है, और कोई चारा भी तो नहीं बचा। अरे लेकिन बटुक की घरवाली? पैदल नहीं जा पाएंगे, बीवी तो पेट से है ना। हम तुम्हारे बिना नहीं जाएंगे बटुक। सारा पैसा डूब। रघु भैया मैं उससे बात करता हूँ। भाव जाना है राधा। कब से तैयार हूँ, बस ही तो नहीं आ रही है ना। लगता है कि बस अब नहीं आएगी। कैसे जाएंगे? अच्छा ट्रेन से, चलो अच्छा है, हवा भी आ जाएगी और जल्द पहुंच जाएंगे। ट्रेन तो बंद है और उस पर जाने के लिए हमारे पास पैसा भी नहीं है। कैसे जाएंगे? सबने सोचा है कि पैदल चलेंगे। पैदल? मजाक कर रहे हैं क्या आप? पैदल कैसे चले जाएंगे? पहला बच्चा होने वाला है हमारा, उसे कुछ हो गया तो रास्ता भी तो ऊबड़ खाबड़ होगा। नहीं नहीं पैदल तो नहीं जा पाएंगे। यहाँ भी तो बीमारी है, हम सुरक्षित नहीं है। गाँव में तो सुरक्षा की उम्मीद तो है। और बच्चे को कुछ हो गया तो यही रहते हैं हम। यहाँ बीमारी से कोई बच नहीं पा रहा है, यहाँ रहना खतरनाक है। मैं कोशिश कर रहा हूँ ना, हमारे लिए, हमारे बच्चे के लिए बेहतर जिंदगी बनाने के लिए। आप जैसा कहे वैसा चलते हैं। वाह वाह वाह, आप बताओ कहीं जा रहे हैं गाँव? अरे वो का है ना, शहर में कोरोना नाम का राक्षस घूम रहा है। काहे? अरे रानी सुन तो ले, हमें उस राक्षस से बच के किसी तरह गांव पहुंचना है, वहां पे राजकुमार हमारा इंतजार कर रहा है। काहे? अरे मेरी माँ सुन तो ले, हमें राजकुमार को कोरोना राक्षस से बचाना है, और हमने ऐसा कर लिया तो हमें बहुत बड़ा इनाम मिलेगा।
अरे रानी सब अभी बता देंगे तो बात के लिए क्या बचेगा। अच्छा तो ये बताओ ये करोना क्या बुद्धि बाबा का दोस्त है जो माई कहती हाथ को सोना तो खा जाता है। हाँ ये बुड्ढे बाबा का छोटा भाई है। बुड्ढे बाबा तो चल चल के पकड़ते थे। ये उन्ना भी जानता है। उन्ना कहीं जानता है बाबा। या खुदा इतने छोटे दिमाग में कहां से आते हैं इतने सवाल। हम बताते हैं रानी, जब बुड्ढे बाबा चल चल के लोगों को पकड़ते थे तो लोग उनसे डर के दूर भाग जाते थे और बुड्ढे बाबा पकड़ ही नहीं पाते थे। तो बुड्ढे बाबा ने अपने छोटे भाई से बोला कि तुम उड़ना सीख लो, इससे तुम लोगों को जल्दी जल्दी तो पकड़ पाओगे। बाबा करोना तो बड़ा चेंज चालू लगता है। हाँ लो उससे बचने के लिए ना तुम ये पहन लो। ये क्या है बाबा, इससे तुम्हारा दम घुट रहा है। अरे रानी कोरोना तुम्हारे पास आएगा और दिखेगा तो बोलेगा अरे ये तो रानिया है, तो इसे तुम्हें झट से पकड़ लेगा। इससे तुम्हारा चेहरा छुपा रहेगा तो कोरोना तुम्हें पहचान ही नहीं पाएगा। अच्छा सुलेमान चाचा वो लाठी वाले कौन है। अरे रानी बेटा चुप हो जा। अरे चुप क्यों रहो, बाहर निकलो। नहीं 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 साहब हम चुप नहीं रहे थे। कितने लोग हो वहां, कितने हो। बस हम दो ही हैं मैडम, हम दो ही हैं। मैं तो यहाँ हूँ ही नहीं, मुझे तो कोई पकड़ नहीं सकता। देखो मेरे मुंह पे क्या लगा। पिटिया है तुम्हारी और तुमसे ज्यादा समझदार है, सीखो इससे कुछ। लॉकडाउन है, समझ नहीं आता क्या तुम लोगों को, घर में नहीं रह सकते। अरे अरे मैडम जिनका इस शहर में घर नहीं है वो कहाँ जाए। अबे सालो चुप रहो, तुम ही लोगों ने फैलाया कोरोना, निजामुद्दीन में भी। नहीं नहीं अरे नहीं नहीं साहब वो नहीं, ये नहीं था। का है ना हमारा काम छूट गया है और खोली भी छूट गई है तो हमने सोचा मुल्क ही चले जाते हैं। अबे ओ देश में महामारी फैली है और तुम लोगों को टूर करना है, एक एक की टांगे तोड़ दूंगी। साइड में लगा इधर आ। नहीं साहब को छोड़ दो, नहीं नहीं दिख मत जाना, निकलो यहां से। बाबा वो कौन थे, क्यों आ रहे थे। ये उसी कोरोना राक्षस ने भेजा था, हमें इन सबसे बच के निकलना होगा। अरे रघु भैया कब तक इससे ऐसे झूठ बोलता रहना पड़ेगा। जब तक मुल्क ना पहुंच जाए ना तब तक। रानी बेटी ले पानी पी ले बेटा। थक गई हो बहुत। नहीं बस बड़ी देर हो गई आ जाने में। राजेंद्र भाई ने क्या बोला फिर। मैं सोच रहा था ना कि पहले की तरह जॉब करना कितना अच्छा होगा ना। पर जॉब तो तुम कभी करने ही नहीं चाहते थे ना। सीधे सीधे बताओ क्या बोला होटल के लिए। अंकिता होटल नहीं है अब, मैंने बहुत कोशिश की पर समय ऐसा चल रहा है कि मैंने मना कर दिया राजेंद्र भाई को। एक हफ्ते में सामान भी हटाना है। अरे लेकिन तुमने जॉब इसलिए तो छोड़ी थी क्योंकि अपना खुद का कुछ करना था तो फिर। हाँ करना तो बहुत कुछ चाहता था पर कुछ हो ही नहीं रहा है। देखो ना मैं तुम्हारी भी हेल्प नहीं कर पा रहा हूँ और तुम्हें इस बीमारी में काम करना पड़ रहा है। अगर कुछ हो गया तुम्हें तो तुम नौकरी छोड़ दो ना प्लीज। अरे तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो, कुछ नहीं होगा, मुझे कुछ नहीं होगा, तुम चिंता मत करो। और बस काम चल रहा है इसलिए तो। पर मुझे तुम पर पूरा विश्वास है नरेश कि तुम कुछ ना कुछ तो कर ही रहे हो। तुम नहीं होती ना तो पता नहीं क्या होता। मक्खन मत लगाओ। अच्छा खिचड़ी नहीं बनाई तुमने आज। हाँ बना देता हूँ ना दो मिनट में। अरे नहीं नहीं रुको मैं बनाती। लेकिन पापड़ तो खत्म हो गए। नहीं
बस अब और नहीं चला जाता, थोड़ी देर आराम कर लेते हैं और चलते हैं, फिर रुकते हैं ना। आप लोग चाहिए मैं आती हूँ। हिम्मत रख ले जरा। अरे बटुक थोड़ी देर आराम कर लेते हैं, थक गई है वो। रुक जाओ थोड़ा रोटी खा लो, भूख से भी लग रही है, बहुत लंबा सफर है, रुक जाओ। अरे रघु भैया अपने पास तो अब इतनी ही रोटी है। सुलेमान ले खा ले एक। और रानी बिटिया ले बेटा रोटी खा ले, इससे आएगी ताकत, कोरोना राक्षस को हरा देगी। ले हराम फोन करने किया तीन दिनों से, कितना डर गए थे हम, कहाँ हो और बस गांव क्यों नहीं पहुंची? बस बस नहीं मिली राम के लिए। तो तुम कैसे आ रहे हो? पैदल आ रहे हैं अम्मा, बहुत मजा आ रहा है, पर ना पैर बहुत दुखते हैं, मेरी तो चप्पल भी टूट गई थी, पर फिर पापा ने पीठ पे बिठा लिया। तो ठीक है ना मेरी लाडो? हाँ माई मैं बिल्कुल ठीक हूँ, धूप है ना तो गर्मी बहुत लगती है, पर ठीक हूँ मैं। आप कैसी हो लल्ला? लल्ला कैसे? तूने कुछ खाया? हाँ हाँ रोटी खाई है उसने, अब बस नहीं मिली तो का करते राम के लिए। सुनो जी तुमने कुछ खाया? आप और मेरी बेटी बस वापस आ जाइए, रानी को कुछ होना नहीं चाहिए। अरे ऐसे कैसे हो जाएगा रानी को कुछ, हम जिंदा हैं अभी, और पटुक और घरवाली भी तो है साथ में, और सुलेमान भी तो है, ये तुम अपनी चिंता करो, यहाँ सब ठीक है। सुलेमान चाचा मुझे वीडियो बनाना सिखाओ ना। ऐसे लो और ऐसे करो, समझी ना? हाँ जी। अब पानी, अच्छा पानी भी दो ना। ये लो। आप सुलेमान चाचा पानी पी रहे हैं घर घर घर, और हम लोग सब धूप में चल रहे हैं राक्षस को हराने। सुलेमान एक घूंट पानी दे दे भाई इधर। हाँ भैया लो वाटर पानी दो ना। खत्म हो गया, आगे जाकर पी लेंगे। बटुक ये पिला दे उसको। तुम क्या पियोगे? अरे हम आगे जाके पी लेंगे ना कुछ। रानी ओ रनिया आजा बेटा सो जा, अभी आराम कर लेंगे ना तो कल और चलेंगे। अब हम लोग सोने जा रहे हैं बिना छत वाले घर में। पापा बिना छत वाले घर में सोने में कितना मजा आता है ना, सारे तारे दिखते हैं। अच्छा और दिन में धूप जो लगेगी वो, और बरसात में कैसे बचेंगे फिर बताओ? अपना ठिकाना भी ऐसा
बिना छत बिना घर जैसा हो गया है। लगता है दर बदर भटकना ही किस्मत है अब। बिल्कुल ठीक कहती हो माई। अरे जो है सो है, अभी सब सो जाओ, कल की सुबह आज से बेहतर होगी। रानिया आजा बेटा सो जा, घर जाके माई के साथ सोना अच्छे से। नहीं, मुझे तुम्हारे साथ सोना ज्यादा अच्छा लगता है। अच्छा आजा बेटा सो जा। अंकिता वाज अ कोरोना वॉरियर। हॉस्पिटल में स्टाफ कम था तो उसने आगे बढ़ के सबकी हेल्प की। उसी के बीच शी वाज इन्फेक्टेड और उसने कितने लोगों की जाने बचाई है। महेश भाई, महेश भाई। हाँ हाँ, उसने बहुत लोगों की जाने बचाई, बहुत मेहनत की उसने, पर मैं उसे बचा नहीं पाया। लेकिन किसी का मरना इतना बुरा भी हो सकता है क्या? आज उसकी बॉडी को हॉस्पिटल से अंतिम संस्कार के लिए लेके जा रहे हैं और मैं उसे अपनी पत्नी को आखिरी बार देख भी नहीं सकता। पिछले एक हफ्ते से वो आईसीयू में थी, मैं उसकी कोई हेल्प नहीं कर पा रहा था। कैसी बीमारी है ये? हिम्मत रखिए महेश भाई। कैसे हो सकता उसको कुछ? कैसे कोई वायरस लग सकता उसको? अगर कुछ होना था तो मुझे हो जाता। मैंने उसे कहा था कि जॉब छोड़ दे, पर उसे तो सबकी फिकर थी ना। She was so committed to her job। हमें अपना घर बनाना था, इतनी प्लानिंग की थी मैंने और उसने। नेक्स्ट मंथ हमारी 4 ईयर एनिवर्सरी आ रही है, मैं क्या करूंगा आपके लिए? उसने बोला था मुझे कि जब मेरा होटल अच्छे से चलने लग जाएगा ना तो मैं जॉब छोड़ दूंगी महेश, लेकिन मैं कुछ नहीं कर पाया। I lost her। माँ, माँ क्या हुआ अंकिता आंटी को? हाँ शायद सब कुछ हमारे हाथ में नहीं होता है, पर ये बात जब खुद को एक्सेप्ट करनी पड़ती है ना, बहुत टफ हो जाता है सिंपली, बहुत टफ। देखो तो क्या करे, अच्छे से करो, अच्छे से करो। देखो तो कैसे से लग रहे हो। अच्छे से करो, खा जाओ, खा जाओ, खा जाओ, सही में खाओगे? सही में खाओगे आप? बाबा बाबा देखो सुनो, मुझे तो सूरज खा गए। बाबा बाबा सुनो, मुझे तो बाबा उठ का ही नहीं रहे। बाबा रघु भैया, रघु भैया, रघु भैया, चलो बाबा, मैंने भाई से शिकायत कर देनी है कि आप डराते हो। उठ जा सुलेमान चाचू। हाइला केरा चून, रानी
सुनो रनी बेटी, सुनो नहीं उठेंगे तुम्हारे बाबा, नहीं उठेंगे वो, अब काहे नहीं उठेंगे, करो ना खा गया होंगे। हम जैसे लोगों की जिंदगी में ना कोरोना से बड़ा राक्षस गरीबी है, भुखमरी है, भूख के आगे किसी का बस नहीं चलता, और 3 दिन से कुछ नहीं खाया उसने, और आज भूख ने उसको खा गया। रानी बेटिया चलो घर चलना है ना, मम्मा से मिलना है, लल्ला को राक्षस से बचाना है। We now have an interval for 10 minutes. Please stay tuned. Right after 10 minutes, please come back and watch how the story unfolds in the courtroom drama that ensues. Thank you. जावल जे कोई टोह टोह ना लागे, किस
सुलझे। मुझको है चुना तू होगा जरा पागल तूने मुझको है चुना कैसे तूने अनकहा तूने अनकहा सब सुना तू होगा जरा पागल तूने मुझको है चुना है मैं रात आना दोनों मिल जाए शामों की तरह ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे कोई टोह टोह ना लागे किस तरह के ये सुलझे बात करे ना मुझसे चाहे आंखों का पैगाम न ले पर ये मत कहना अरे ओ पगले मुझे देखना तू मेरा नाम न ले तुझसे मेरा दीन धर्म है मुझसे तेरी खुदाई तुझसे मेरा दीन धर्म है मुझसे तेरी खुदाई तू बोले तो बन जाऊं मैं बुल्ले शाह सौदाई मैं भी नाचूं मनाऊं सोने यार को चलूं मैं तेरी राह बुल्ले मैं भी नाचूं रिझाऊं सोने यार को करूं ना परवाह बुल्ले माना अपना इश्क अधूरा दिल ना इस पे शर्मिंदा है पूरा होके खत्म हुआ सब जो है आधा वो ही जिंदा है हो बैठी रहती है उम्मीदें तेरे घर की दहलीजों पे जिसकी ना परवाज खत्म हो दिल ये मेरा वही परिंदा है बख्श जो प्यार से मुझको तो हो मेरी रिहाई बख्शे तू जो प्यार से मुझको तो हो मेरी रिहाई तू बोले तो बन जाऊं मैं बुल्ले शाह सौदाई मैं भी नाचूं मनाऊं सोने यार को चलूं मैं तेरी राह बुल्ले मैं भी नाचूं भी जाऊं सोने को करूं ना परवाह बुल्ले तू याद करे ना मुझको मेरे जीने में अंदाज तेरा सर आंखों पर है तेरी नाराजी मेरी हार में है कोई राज तेरा शायद मेरी जान का सदका मांगे तेरी जुदाई शायद मेरी जान का सदका मांगे तेरी जुदाई तू बोले तो बन जाऊं मैं भूले शाह सौदाई मैं भी नाचूं मनाऊं सोने यार को चलूं मैं तेरी राह बुल्ले धुंधला जाए जो मंजिलें एक पल को तू नजर
किस्मत तू बदल दे, रख हिम्मत बस चल दे, तेरे साथी मेरे कदमों के हैं निशान। तू ना जाने आस पास है खुदा, तू ना जाने आस पास है खुदा, अरे हाँ ना, बोला ना, मैं गया था पीटीएम पे, मतलब वही ऑनलाइन जो करनी होती है। इस बार मैंने पढ़ाया तो मेरे को जाना पड़ता। ऑलमोस्ट एआई है उसका, ऑलमोस्ट वकील साहब, मतलब सी आया है वो भी, ऑलमोस्ट यही होता है, बीच में बी तो है। वकील साहब आपका माइक चालू है। मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि किस बात के लिए ये टीचर्स पीटीएम मंगाते हैं। पेरेंट्स को मंगानी चाहिए कि देखो मेरे बच्चे के चार नंबर आए सर, तुम क्या पढ़ा रही हो, हमने तो पैदा करके तुम्हारे। वकील साहब आपका माइक चालू है, ज़ूम मीटिंग में। हेलो, मेरा माइक ऑन है क्या? हाँ जी, आपका माइक इसी ज़ूम मीटिंग में। ओ सॉरी सॉरी सॉरी। एडवोकेट टिक्की जी, देयर हैज़ टू बी अ डेकोरम इन। नहीं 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 नहीं, मैडम मैडम मैडम, टिक्की नहीं, विकी, वी फॉर वकील, वी फॉर विकी। विकी जी, देयर हैज़ टू बी अ डेकोरम दैट हैज़ टू बी फॉलोड इन कोर्ट। अगली बार जब आप कोर्ट रूम में आए तो उसका ध्यान रखिएगा। द प्रिसाइडिंग जज विल बी हियर इन अ मिनट। The court is now in session, hearing on serial number 6-2020 on problems and miseries of migrant laborers. Justice M. Song is presiding over the case. This case has been filed keeping in mind the issues of the migrants and the apparent inaction of the state in this regard. The court assumes both the parties are aware of the state and have gone through the notice of the court to the government. The languages allowed for the proceedings shall be English and Hindi. State, proceed with the submissions. Much obliged, Your Honor. Your Honor, सरकार को हर चीज के लिए ब्लेम करना एक sort of आजकल फैशन स्टेटमेंट सा बन गया है। हर कोई कर रहा है। जहां कोरोना वायरस करोड़ों लोगों तक पहुंच रहा है, वहां पर सोचिए एक ऐसी सरकार होना जो 24 घंटे सातों दिन आपके लिए काम करती है। हमारे आस पड़ोस में देखेंगे ऐसी सरकारें मिलेंगी नहीं। एंड तभी भी देर आर पीपल हु पुट एलिगेशन ऑन द गवर्नमेंट की गवर्नमेंट ने इनफ नहीं किया है, सरकार ज्यादा माइग्रेंट वर्कर्स के लिए काम नहीं कर पा रही है। एंड टू रिमूव ऑल दीज एलिगेशन, टू सेटल ऑल दीज एलिगेशन, द स्टेट वुड लाइक टू लिस्ट डाउन व्हाट ऑल स्टेप्स दे हैव टेकन। On 24th March, the national lockdown was announced, and उस वक्त state की priority यही थी to ensure कि लोग अपने घरों में रहें, एक आपस में mingle ना हो, and social distancing बनाए रखें। पर जब global scientists and people all around the world started realizing कि एक mere 2-week lockdown से corona virus जैसी बड़ी बीमारी नहीं संभलेगी, तब the government took long term measures. They took more steps. Firstly, if there were people who were migrants who wanted to stay back in the city, उनके लिए अन्य योजनाएं बनाई गई, जहां पे 5 किलो अनाज हर घर भेजा गया हर महीने, to ensure कि अगर वो कमा नहीं पा रहे हैं, कम से कम उनके पास खाने की सुविधाएं हो। If there were migrant workers who wanted to go back home, उनके लिए भी सरकार ने कुछ किया। श्रमिक ट्रेनें अनाउंस करी, जिसके अंदर आज तक 4,000 ट्रेन्स हैं, जो लाखों माइग्रेंट्स को अपने घरों तक पहुंचा चुकी हैं, सेफली सिक्योरली कीपिंग सोशल डिस्टेंसिंग एंड इंश्योरिंग कि उनको थ्रू आउट दिस ट्रिप खाना एंड पानी मिले।
एंड टू इंश्योर कि वो सेफली अपने घर पे वापस पहुंच सके. इफ देयर वर माइग्रेंट वर्कर्स जिनको ये श्रमिक ट्रेन नहीं पता थे या वो वहां तक अवेल नहीं कर पाए एंड सड़कों पे निकल दिए, उनके लिए द सेंटर हैड अ कोऑर्डिनेशन विद द एनएचएआई टू इंश्योर कि बसेस चले इन हाईवेज पर सो दैट दे कैन पिक दीज पीपल अप, टेक देम टू द नियरेस्ट रेलवे एंड वहां पे वहां से अपने घर चले जाएंगे थ्रू द श्रमिक ट्रेन. तो वहां पे भी ध्यान रख लिया गवर्नमेंट ने. गवर्नमेंट ने कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए स्पेशल वेलफेयर फंड बनाया बिकॉज दे न्यू की दीज आर वन ऑफ द वर्स्ट हिट सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी. तो वहां पे भी गवर्नमेंट ने ध्यान रख लिया. जब डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट की बात आती है, गवर्नमेंट मेड सर्टन मैंडेटरी प्रोविजन, सम ऑफ देम वर सच एज नो रेंट बीइंग टेकन फ्रॉम माइग्रेंट वर्कर्स हु कैन नॉट गिव दैट रेंट बिकॉज द गवर्नमेंट अंडरस्टैंड दैट दे आर नॉट एबल टू अर्न राइट नाउ. वहां पे भी गवर्नमेंट ने ध्यान रखा माइग्रेंट वर्कर्स का. देयर वर स्पेशल इंस्ट्रक्शंस गिवन टू द एम्प्लॉयर्स टू से कि दे विल हैव टू टेक अ वेरी ह्यूमेन अप्रोच टुवर्ड्स द एम्प्लॉयज ताकि एम्प्लॉयज को वो लेफ्ट राइट एंड सेंटर फायर ना कर सके. वहां पे भी गवर्नमेंट ने ध्यान रखा. गवर्नमेंट ने फर्दर ऑन योर ऑनर प्लान किए हैं काउंसलिंग सेशंस टू इंश्योर कि जो मेंटल हेल्थ इश्यूज हैं जो माइग्रेंट वर्कर्स एंड पुअर पीपल विल बी फेसिंग उनको काउंसलिंग सेशंस से दे कैन टैकल द कोरोना वायरस पैंडेमिक बेटर. They are able to handle it better. And finally, anti-rumor mongering bills have been taken, wherein there are certain directives that have been announced. जहाँ पर ये rumor mongering जो चलती है through WhatsApp, through all kinds of social media, or through people from word of mouth, ये सब रुके, ये सब stop हो, ताकि a state of panic create ना हो. All of this has been done by the government, and we are still moving forward with doing much more for a long-term balance. To give a ground report of the same, the council would like to call their first witness, Inspector Rathi. Permission granted. क्या Mr. Rathi call पर है? Hello, hello. Inspector Rathi, camera. Jai Hind. जी. Inspector Rathi, मैं जो बोलूँगी आप उसे दोहराइएगा. जी. मैं जो बोलूंगा सच बोलूंगा. मैं जो बोलूंगा सच बोलूंगा. सच के सिवाय कुछ नहीं बोलूंगा. सच के सिवाय कुछ नहीं बोलूंगा. जी इंस्पेक्टर आटी, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू. आप इतना मेहनत का काम, इतना मुश्किल काम कर रहे हैं इसे पैंडेमिक के टाइम पर. बीइंग अ फ्रंटलाइन वर्कर काफी मुश्किल होता होगा, सो थैंक यू फॉर योर सर्विस फर्स्ट ऑफ ऑल. इंस्पेक्टर आटी, मुझे ये बताइए कि आपकी पोस्टिंग को कितना टाइम हो चुका है? वकील साहब, लगभग 4.5-5 साल तो हो गए. 4.5-5 साल, आप तो लोकैलिटी काफी अच्छे से पहचान गए होंगे फिर तो. अरे वकील साहब, चप्पा चप्पा जानते हैं उस लोकैलिटी. जी बिल्कुल. तो वहां पर जो एक इन्फेमस मजदूरों की बस्ती है उसको भी जानते होंगे? जी जी पूरी तरह. तो ये जो लॉकडाउन जब अनाउंस हुआ था तो आपको स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस क्या दिए गए थे? जी वकील साहब, हमें लॉकडाउन के टाइम ये आदेश दिए गए थे कि धारा 144 लागू कर दी गई है, घर से कोई बाहर ना निकले, कोई बिना मास्क के ना दिखे, बिना जरूरत या कोई ऐसा जरूरतमंदी के काम के बिना कोई घर से बाहर ना निकले, वरना उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, कानूनी कार्रवाई की जाएगी. जी जी जी. तो ये जो मजदूरों की बस्ती है, क्या इन लोगों ने ये रूल्स फॉलो किए थे? अरे बिल्कुल नहीं वकील साहब, बिल्कुल बिल्कुल नहीं बात मानी उन्होंने. तो उनके ना बात मानने की वजह से आपका काम काफी मुश्किल हो गया होगा? थोड़ा बहुत नहीं, बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया. बहुत ज्यादा मुश्किल. एंड आपको ये श्रमिक ट्रेन और अनियोजनाएं इन सब के बारे में तो पता ही होगा? जी जी, हमें उनके बारे में बताया भी गया था और बोला भी गया था कि इसके बारे में बाकी लोगों को सूचना दी जाए. जी जी. तो अगर किसी मजदूर ने आपसे कभी इनके बारे में पूछा होगा तो आपने उनको पूरी जानकारी दे दी होगी? जी वकील साहब, हमारा काम है, हमने पूरी सूचना दी है. बिल्कुल. योर ऑनर, अगेन द पॉइंट बीइंग वेरी सिंपल एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड, दीज आर नॉट सम इनोसेंट विक्टिम्स ऑफ द कोरोना वायरस एंड वर आइडियल सिटीजंस ऑफ आवर कंट्री. दीज वर रूल ब्रेकिंग पीपल, दे लव टू क्रिएट कियोस. These were people who aggravated the pandemic instead of trying to control it. इन्होंने इंस्पेक्टर Rathi जैसे लोगों का काम बद से बदतर मुश्किल पे ले गए थे. इन्होंने कोरोना वायरस पैंडेमिक को एक नई ताकत दी है by not following rules. And then they have the gall to blame the state for not providing them help when the state did provide them help. अगर ये लोग सही time पर सही लोगों के पास जाते, अगर ये इंस्पेक्टर Rathi जैसे लोगों के पास जाकर श्रमिक ट्रेन के बारे में, अन्य योजनाओं के बारे में, नो रेंट टैक्स के बारे में पूछते तो इनको पता चलता कि इनके बारे में सरकार ने क्या क्या किया है. पर इन्होंने कभी पूछा ही नहीं. इनको रूल ब्रेकिंग से फुर्सत मिलती तब ये जाके किसी इंस्टीट्यूशन पे जाके पूछते, बट दे नेवर डिड दैट. They are rule-breaking people and they have no ground to say that the state did not do enough for them. The state did more than enough for them. That would be the submission of the state council. अरे वकील साहब, क्या अंग्रेजी बोलते हैं आप? Thank you, thank you. ये एक सेकंड, एक सेकंड. Rathi जी, ये आपको लिविंग रूम लग रहा है? नहीं चाचा, माफ़ी.
म्यूट कीजिए, जब पूछा जाए तब अनम्यूट करें खुद को। काउंसल प्लीज प्रोसीड। परमिशन टू क्रॉस योर ऑनर। परमिशन ग्रांटेड। मच ऑब्लाइज्ड। इंस्पेक्टर साहब अनम्यूट कीजिए अपने आप को। ये बताइए ये जो इनफेमस बस्ती है, ये जो इनफेमस लोग हैं इस बस्ती के मजदूर लोग, लॉकडाउन के बाद जब ये आपको लेबर चौराहे पर देखते थे तब उनके क्या हालात थे, क्या बातचीत चलती थी और कौन कौन थे, ये विस्तार से अदालत को बताइए। वैसे तो वकील साहिबा हमें आए दिन उस लेबर चौराहे पे रोज ही कम से कम 5 से 6 मजदूर मिलते थे, जिनमें से 4 से 5 आदमी होते थे और अक्सर वही 2 औरतें दिखती थी 2-3 दिन तक। और उनकी वो कई बार समझाने पर भी कि घर जाओ, इस समय लॉकडाउन है, धारा 144 है, हमारे समझाने के बाद भी वो घर नहीं जाते। तो जो 2 औरतें थी उनमें से एक थी रामला कुमारी, तो उनकी क्या हालत थी, क्या हालचाल थे, क्या बातचीत चलती थी, वो क्यों थे वहां पे, उसके बारे में बताइए। जी जी, मुझे याद है जब मुझे एक बार वो 2 औरतें मिली थी, तो एक औरत जो बूढ़ी थी वो कुछ पानी आगे चला रही थी और जो दूसरी औरत थी वो एक चौतरे पे बैठी हुई थी। अच्छा, योर ऑनर, दैट इज इंडिकेटिव ऑफ लेबर पेन्स। जो दूसरी औरत थी वो चिल्ला रही थी पानी आ रहा है, दैट इंडिकेट्स दैट द प्रेग्नेंट लेडीज वाटर बैग ब्रोक। तो ऐसी आपातकालीन स्थिति में आपने मदद तो की होगी, आप पुलिस हैं, लोगों का विश्वास है आप पर, क्या आप उनको अस्पताल वगैरह लेके गए? नहीं जी, हमने उनकी पूरी मदद की, हम जितना अपने हिस्से से हम पूरी मदद कर सकते थे हमने की। हमने उनको बोला कि ऐसे समय में घर से बाहर निकलना बिल्कुल ठीक नहीं है, आपको तुरंत घर जाना चाहिए, क्योंकि ऐसे महामारी के वक्त घर से बाहर बिल्कुल घूमना ठीक नहीं है, आप जल्द से जल्द अपने घर जाएं। इंस्पेक्टर साहब, समझाना मदद नहीं होता है, शी रिक्वायर्ड समथिंग एल्स। व्हाट प्रोएक्टिव मेजर्स डिड यू टेक व्हेन यू सॉ देम ऑन द स्ट्रीट्स ड्यूरिंग द लॉकडाउन? वकील साहिबा, हम अपना काम कर रहे थे, हम उनको समझा रहे थे कि आपको घर जाना चाहिए, आपको इस समय घर से बाहर नहीं घूमना चाहिए क्योंकि अच्छा, इस समय महामारी का वक्त है। वेरी वेरी ट्रू। तो आपके समझाने के बाद वो घर पे चले गए? नहीं नहीं, वो हमारे बोलने के बाद भी घर नहीं जाते थे, हम उनको बार बार बोलते थे घर पे नहीं चले गए, मतलब आपने अपना काम नहीं किया, इज दैट ट्रू? वकील साहब, आप ऐसे कैसे बोल सकते हैं हमने अपना काम नहीं किया? हमने अगर अपना काम नहीं किया होता तो फिर वो ऐसे कैसे घर चले जाते हैं? उनको हमने बोला, मैं वही कह रही हूँ इंस्पेक्टर साहब, जब वो आपकी बात नहीं मान रहे थे तब आपने क्या किया? अगर वो नहीं जाते वकील साहिबा तो उनके 2 डंडे और मारते। मेरा मतलब ये है कि हम उनको ये समझा रहे हैं कि अपने घर जाइए आप। थैंक यू योर ऑनर। ऑब्जेक्शन। व्हाट फॉर? बैजरिंग। ओवररूल्ड। राठे जी, ये वकील है, उनका हक है आपको प्रश्न पूछने का, आपका काम है जवाब देने का, वही कीजिए, बात को घुमा घुमा के अदालत का वक्त बर्बाद ना करे। और दूसरी बात, लेबर पेन में जब एक औरत चीखती है फुटपाथ पे, आपको कौन से सुपीरियर से कैसी तरह की तरीके की ऑर्डर चाहिए होती है, जरा विस्तार से कोर्ट की जानकारी के लिए बताइएगा। जी जी जज साहिबा, हमें उस टाइम आदेश थे कि हम हर किसी को घर से बाहर ना निकलने दें और हर किसी से दूरी बना के रखते हैं। तो इसीलिए आपने लेबर पेन पे चीखती हुई औरत पे लाठी चला दी? नहीं नहीं जज साहिबा, नहीं चलाई। काउंसिल प्लीज प्रोसीड। योर ऑनर, एज इज वेरी अपेरेंट फ्रॉम इंस्पेक्टर राठी'स टेस्टिमनी, द स्टेट डिड नॉट ट्राई टू हेल्प दीज लेबरर्स। महामारी का वक्त था, उनके पास रोजगार नहीं था, इसलिए मजबूरन लॉकडाउन के बाद भी वो रस्ते पर आ रहे थे। एंड इन सच अ डेलिकेट सिचुएशन दे एक्सपेक्ट कोऑपरेशन फ्रॉम स्टेट अथॉरिटीज सच एज द पुलिस हु हैव द ट्रस्ट ऑफ द पीपल। और ऐसे टाइम पर पुलिस ने उन पर लाठियां बरसाई, इवन व्हेन देयर वाज द केस ऑफ इमरजेंसी सच एज अ वुमन इन लेबर पेन्स एंड वन ऑफ द वुमेन was also old, quite old, around 50 to 55 years of age. And even then, the state failed to help. That will be all. Noted, counsel. Counsel, please proceed. Yes. Rati ji, aap ja sakte hain agar aap abhi tak hain. Your Honor, before the counsel... Ji, ji. Jai Hind.
Before the state council moves forward, there is one small submission that the state council would like to make, is that Inspector Rathi's job was not to provide medical advice or medical assistance to someone in labor. His job is to ensure law and order, and to he is in position to provide institutional advice, as in whom to approach for the right kind of advice. But if he would have given the wrong kind of advice or taken the wrong step, which can be medically hazardous, then again he would be blamed and his department would be blamed, and therefore the state would be blamed. So the council believes that Inspector Rathi did not do anything so extravagantly extraordinarily wrong that he should be made out to be such a bad character. Moving forward, there is also the establishment of the fact that not only did the state take care of grains, take care of their travel, the government also took care of medical requirements and all the health infrastructure. Even though it was being used to its maximum capacity, there was still space for dealing with these migrant workers. There was still space for providing them the required medical attention that they would need. To talk more about this, I would like to call the second witness, that is Dr. Arora. Permission granted. Kya Dr. Arora call par hai? Ji. Namaste, Your Honor. Main jo bolungi, aap usse dohraiyega. Main jo bolungi, sach bolungi. Main jo bolungi, sach bolungi. Sach ke siwaay kuch nahi bolungi. सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगी जी डॉक्टर रोडा फर्स्ट ऑफ ऑल द काउंसिल वुड लाइक टू थैंक यू फॉर योर एंडलेस सर्विस एज अ फ्रंटलाइन वर्कर आई मीन आई थिंक द एंटायर पर्सनल एवरीवन हुज इन कोर्ट नोज हाउ डिफिकल्ट अ जॉब इट इज सो आई वुड लाइक टू थैंक यू फॉर बीइंग हु यू आर डॉक्टर रोडा मुझे ये बात बताइए कि आपको लॉकडाउन जब अनाउंस हुआ था या जब द कोरोना वायरस एपिडेमिक अनाउंस हुआ था आपको क्या स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे टू डील विद दीस पेशेंट्स जैसे कि सबको दिए गए थे वैसे भी हमें दिए गए थे जैसे मुंह ढक कर रखें मास्क पहन कर रखें और डिस्टेंस मेंटेन करके रखें वही सब जी तो ये जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं ये जो मजदूर हैं सम ऑफ हुम आर इन्वॉल्वड इन द केस डायरेक्टली सम ऑफ हुम आर रिप्रेजेंटेड इनडायरेक्टली उनमें से कोई आपके हॉस्पिटल में आए थे फॉर एनी मेडिकल अटेंशन जी हाँ आए थे जी So, were they following these so important protocols that you've just mentioned? बिल्कुल भी नहीं। आप यकीन नहीं करेंगे, ये लोग मास्क भी नहीं पहन रहे थे, कि इनके पास थे ही नहीं। जी, जी, इनके पास मास्क नहीं थे। क्या ये मुंह ढक रहे थे अपना? बिल्कुल भी नहीं। ना डिस्टेंस मेंटेन कर रहे थे, ना मुंह ढक रहे थे। जी ना डिस्टेंस मेंटेन कर रहे थे ना मुंह ढक रहे थे इनकी इन रूल ब्रेकिंग आदत से क्या आपको और बाकी स्टाफ मेंबर्स को लाइफ हजार्डस रिस्क लेने पड़ रहे थे बहुत ज्यादा जी जी एंड फिर भी इन सब के बावजूद भी आपके हॉस्पिटल स्टाफ ने इनको मेडिकल अटेंशन दिया जी बिल्कुल जी बिल्कुल Your Honor, again, the same point that Inspector Rathi made, that these are again not innocent people. These are people who like to break rules. These are people who like to create chaos. These are people who like to spread the virus, if I may say so. Because these are people who risk the lives of frontline workers, people who are dealing with the pandemic left, right, and center every single day of their life. They're putting their lives at further risk, which are already at risk, and then blame the state for not providing them attention, even when the state did provide them the required attention. These allegations are baseless, absolutely baseless. That would be the submission from the state side. Permission to cross, Your Honor? Permission granted. Much obliged. Dr. Saiba, जब रामलीला कुमारी प्रीमेच्योर लेबर पेन में आपके अस्पताल में आई थी तब किसी डॉक्टर ने उसकी डिलीवरी नहीं की बल्कि कोविड वार्ड की नर्स अंकिता ने डिलीवरी की ऐसा क्यों देखिए उस दौरान केसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए थे कोरोना के तो सारे डॉक्टर्स कोविड वार्ड में बिजी थे और मैंने भी अंकिता को मना किया था अटेंड करने से उन्हें क्योंकि हमारा प्रोटोकॉल है कि हम किसी भी पेशेंट को विदाउट उसका कोरोना टेस्ट नहीं अटेंड कर सकते ऊपर से उन लोगों ने ना मास्क पहन रखा था यूं ही कॉफ कर रहे थे दिस वाज अ केस ऑफ इमरजेंसी आप कह रहे हैं कि मैटरनिटी वार्ड या इमरजेंसी वार्ड में एक भी डॉक्टर नहीं था हु कुड अटेंड टू मिस रामेला नहीं था अच्छा और ये बताइए आप तो सरकारी अस्पताल में हैं To handle such emergency situations, all of you have been equipped with complete PPE kits.
तो ताकि आप यू नो ऐसी इमरजेंसी सिचुएशंस में थोड़ा बहुत हेल्प कर सके टू पैसिफाई इट अ लिटिल. इवन देन नोबडी बट अ नर्स फ्रॉम द कोविड वार्ड अटेंडेड टू हर. एंड व्हाई इज दैट? जैसे कि मैंने आपसे कहा कि कोविड की सिचुएशन बहुत वर्स्ट हो गई थी तो हमारे हॉस्पिटल में पीपी किट्स खत्म हो गई थी. बट डिस्पाइट ऑफ दैट हम सब डॉक्टर्स ने अपनी जी जान लगा दी उन पेशेंट्स की को सेवा करने में, मदद करने में. थैंक यू, थैंक यू. और क्या आपने इनको मास्क ऑफर किए थे और क्या उन्होंने रिफ्यूज किए थे? अब देखिए हमारा प्रोटोकॉल है उनको मास्क देना, पर उस टाइम पे जो हमारा वार्ड बॉय है वो तब तक आया नहीं था तो नहीं हो पाया था. All right. Thank you, Doctor. Your Honor, as it is apparent from her testimony, Your Honor, these starving laborers who had no means of sustaining themselves, much less have access to facilities like masks or sanitizers, जो कि एक सरकारी अस्पताल का भी काम था, एक वार्ड बॉय नहीं आया इसलिए वो दे नहीं सके, और वकील साहब ब्लेम डाल रहे हैं on the poor laborers. Furthermore, the hospital staff is supposed to be equipped with complete PPE kits ताकि वो मदद कर सके ऐसी आपातकालीन स्थिति में भी, और especially during a pandemic. It was the inaction on the part of the state that the medical infrastructure in these hospitals was not up to the mark, and that is why so many people are losing their lives, not just migrant workers but also the blood of these healthcare warriors is on the hands of the state. That will be all, Your Honor. Noted, counsel. Your Honor, permission to re-examine the witness? What for? Clarification of facts, Your Honor. थोड़ा जो advocate Nanda Krishnan ने थोड़े से टेढ़े कर दिए उनको थोड़ा सा सीधा करना. Go ahead. जी जी. Doctor Roda, मुझे एक बात बताइए. Is it common for doctors to deal with something else that is of a higher risk? And for nurses and other doctors and other staff members of the hospital, well equipped with medical education to deal with pregnancies? Yes, of course, it's very normal. It's very normal. There's nothing extraordinary about it, right? No. ऐसा कुछ भी ऐसा घोर पाप नहीं हुआ है कोई when this has happened? नहीं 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 बिल्कुल नहीं. जी योर ऑनर, अगेन वेरी सिंपल पॉइंट, ये इसको ओवर ड्रामेटाइज ओवर इमोशनलाइज करने की जरूरत नहीं है. दिस इज नॉर्मल. It happens in private hospitals, it happens in state hospitals. It's completely normal. They were not given medical attention by someone who was not qualified to give them medical attention. They were given attention by qualified medical professionals. That would be the clarification. That is all from the part of the state. Opposing counsel, please proceed with your submissions. Much obliged. Your Honor, while the state presents a very rosy picture of how things were during the pandemic and how they categorically tried to help all of these migrant workers, the reality is much, much different. How do we collectively mute a tragedy? How do we switch off humanity? Your Honor, the migrant crisis, the exodus during the lockdown is comparable to the partition of 1947. Despite the harshest lockdown in the world imposed at just 4 hours of notice, the virus did not go away, but it made much harder for these laborers to live their daily lives. Sarkar ke aadesh ke bawajood kiraya nahi de sake, is karan lagbhag 17.5 lakh mazdoor beghar hue. Wahan par bhi sarkar ne kuch nahi kiya. Jo mazdoor apne ghar ja rahe the, un par pesticides aur disinfectant spray kiye gaye. For the sake of sanitization, वहाँ पर human approach की बात कर रहे वकील साहब, this was inhuman treatment to human beings. The trains, the buses, they were insufficient. और इस दौरान 1 करोड़ से भी ज्यादा लोग अपने घर अपने गांव पैदल चल पड़े, वहां पर भी सरकार ने कुछ नहीं किया. Pregnant ladies, old children, pregnant ladies, old people, little children, they were all forced to walk inhuman distances, and a lot of whom succumbed to the harsh April weather conditions of India. वहां पर भी सरकार ने कुछ नहीं किया. अनाज के लिए जितनी भी योजनाएं थी जैसे कि अंत्योदय अन्न योजना वगैरह वगैरह, on paper they look excellent, but the effects of the same did not percolate to the people who were in dire need of them
वहां पर भी सरकार ने कुछ नहीं किया। और इन सभी रियलिटीज पर लाइमलाइट डालने के लिए मैं अपने पहले गवाह को बुलाना चाहूंगी, मिस्टर सुलेमान अहमद। परंतु सुलेमान जी खुद एक माइग्रेंट वर्कर है और उनके पास इंटरनेट जैसी सुविधाएं या लैपटॉप जैसी सुविधाएं फिलहाल उपलब्ध नहीं है। सो वी रिक्वेस्ट द कोर्ट टू गिव अस द एक्सटेंशन ऑफ 1 week। All right, counsel, understood. Your extension has been granted. The next hearing for the court shall be on the 6th of June 2020. The court is adjourned. Hello? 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 Khatam ho gayi kya? 7th class for all. अरे एडवोकेट कृष्णन जी नमस्ते, कैसी हैं? नमस्ते। आपसे एक्चुअली एक थोड़ी सी सीक्रेटिव बात करनी थी, थोड़ा बताता हूँ आपको। एक ना सीक्रेट मिला है, व्हाट्सएप ने बताया कि बच्चों को कोरोना वायरस क्यों नहीं होता, इसका रीजन मिल गया है। क्योंकि ना वो क्या होता है, टेबल पे वो फेविकॉल लगाते हैं, उसके बाद वो जब सूख जाती है उसको निकाल के जब खा जाते हैं, तो व्हाट्सएप ने बताया है कि उसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टियां होती हैं जिससे वो गला उनका पूरा साफ हो जाता है। मैं तो कहता हूँ आप जस्टिस साहिबा बेलिफ, हम सबको ना ऐसा ये ट्राई करना चाहिए। मैं तो कर रहा हूँ, मैंने केस पर ध्यान दीजिए वकील साहब, बकवास बंद कीजिए। ठीक है, आपकी मर्जी। द प्रिसाइडिंग जज विल बी हियर इन अ मिनट। The court is now in session, hearing on case number 6-2020 on problems and miseries faced by laborers. Justice M. Song is presiding over the case. Yes, Advocate Nandita Krishnan, please proceed with your submissions. Much obliged, Your Ladyship. हमारे पहले गवाह होंगे मिस्टर सुलेमान अहमद, तो मैं उनको बुलाना चाहूंगी। Permission granted. सुलेमान जी, क्या आप कॉल पर हैं? हेलो सुलेमान जी, मैं जो बोलूंगी आप उसे दोहराइएगा। मैं जो बोलूंगा सच बोलूंगा। सच के सिवाय कुछ नहीं बोलूंगा। सच के सिवाय कुछ नहीं बोलूंगा। नमस्ते सुलेमान जी। तो ये बताइए, 24 मार्च 2020 को जब लॉकडाउन लगा था, तब आपके खाने पीने की, रहने की, काम काज की क्या स्थिति थी, विस्तार से बताइए। जज साहिबा, जब लॉकडाउन लग गया था तो सब कुछ बंद हो गया था, एकदम सब काम धंधा सब कुछ बंद हो गया था। मुश्किल से एक वक्त की रोटी मिल रही थी हमें, ऊपर से तो हमें किराया भी देना था, और हम ना रोज कमाते हैं और रोज खाते हैं, और मकान का भी किराया देना था, और इसलिए हम रोज जाते थे लेबर चौराहे पर, जहाँ कुछ तो काम मिल जाएगा तो पैसे आ जाएगा ना। इसलिए सुलेमान जी, लॉकडाउन के दौरान आपको किराए की चिंता क्यों थी? सरकार ने किराए माफ कर दी थी, तब आपसे कौन किराया मांग रहा था? सुना तो बहुत था हमने कि कोई सरकार फरमान है, कुछ सरकार योजना है, पर वो हमारी सेतानी पर लागू नहीं होता ना। उन्होंने हमसे कहा कि 6 महीने का एडवांस दो वरना निकल जाओ यहाँ से, और हमारे पास पैसे भी नहीं थे तो उन्होंने हमें बाहर भेज दिया। अब तो ना काम काज था ना रहने के लिए कोई जगह, तो हमने फैसला ले लिया कि हम गांव जाएंगे। अभी
इतने मुश्किल समय पर आपने गांव जाने का फैसला लिया, तो क्या योजनाएं बनाई, कैसे जाने का सोचा आपने, वो बताइए। वकील साहिबा, हमारा गांव मकनपुर है, मकनपुर बिहार में है, लगभग 1000 किलोमीटर से ज्यादा तो होगा दिल्ली से, और ना कोई ट्रेन था ना कोई बस था, लेकिन एक एजेंट मिला था हमसे और उसने हमसे वादा किया वो हमें गांव लेके जाएगा अपने बस पे, और एक सरकारी कर्मचारी है वो, तो उसने हमसे 5000 रुपए मांगा था और हमारे पास तो उतना पैसे भी नहीं थे, तो हमने दे दिया उसको जितने हमारे पास था। हमारे पास 3225 रुपए थे, हमने दे दिया उसको, लेकिन बाद में हमें पता चला कि वो एक फ्रॉड था, हमारा पैसा लेके डूब गया, वो गिद्ध था वो गिद्ध। उसके बाद अब तो हम क्या करते, हमने फैसला ले लिया चलो गांव जाएंगे, और हम पैदल निकल गए शहर से। हम 21 लोग थे जो गांव शहर से निकले थे गांव के लिए। हम थे, रानी बेटी थी, रघु भैया थे हमारे साथ, कई और लोग थे। रघु भैया हमारे लिए सब कुछ थे, वो एक दोस्त थे, भाई थे हमारे लिए। जज साहिबा, हम सब ना गांव पहुंच गए थे हम सब, लेकिन रघु भैया नहीं पहुंचे, वो ना बीच रास्ते मर गए थे। खाने के लिए कुछ नहीं मिला, ना पीने के लिए कुछ मिला, तो उनके पास जो था वो हम सबको दे दिया और वो बीच रास्ते मर गए थे। अच्छा ही बा, हम ना कभी मौत से डरते नहीं है। हम हर रोज जब गांव काम पे जाते थे, हमारे जान दांव पे रख के जाते थे हम, और पहले बार हमें डर लगा मौत से, कहीं हम गांव पहुंचने से पहले तो मर ना जाए, कितना 1000 किलोमीटर चलना था हमें, कितने छोटे छोटे बच्चे थे हमारे साथ, महिला थे जो पेट से थे, लेकिन किसी को कुछ परवाह नहीं था, हम चल के आए थे। और रघु भैया अभी वो नहीं आ पाए हमारे साथ। सुलेमान जी संभालिए खुद को। आप पानी पीना चाहेंगे? पी लीजिए। बड़ी दुख हुई रघु जी के बारे में सुन के। संभालिए खुद को। Your Honor, if I may be allowed to cross examine. Malhotra ji, Krishnan didn't finish it. Please wait. Much obliged, Your Honor. मजदूर देश की अर्थव्यवस्था का सहारा होता है, वो शहर को बनाता है, वो शहर को चलाता है, लेकिन इस लॉकडाउन के दौरान वो बेघर हो गया, वो बेरोजगार हो गया। सरकार ने काफी प्रयास किए बहुत सी चीजें पहुंचाने की, लेकिन इन क्राइसिस लाइक दिस टाइम इज ऑफ द अटमोस्ट एसेंस। सरकार ने कहा किराया माफ करेंगे, लेकिन फिर भी लोग बेघर हो गए। वकील साहब बड़ी आसानी से कह सकते हैं किन चीजों में वक्त लगता है, लेकिन फॉर द पार्ट ऑफ द स्टेट दिस माइट बी अ मैटर ऑफ मेयर डेज, बट फॉर अ डेली वेज वर्कर हु अर्न्स एवरी डे एंड ईट्स एवरी डे, इट इज अ क्वेश्चन ऑफ लाइफ और डेथ। दैट विल बी ऑल, योर ऑनर। नोटेड काउंसिल। योर ऑनर, इफ द काउंसिल में। गो अहेड जी। सुलेमान जी, काफी दुख हुआ आपकी बात सुनकर। मुझे ये बताइए कि क्या आपको लॉकडाउन के रूल्स बताए गए थे? वकील साहब, हमसे बस ये बता गया था कि एक बड़ी बीमारी आई है और सबको अंदर रहना है। अच्छा, और आपको पता था कि अंदर रहना है, पर आप फिर भी बाहर थे। आपको श्रमिक ट्रेनों के बारे में पता था? जी नहीं वकील साहब, हमें नहीं पता था।
जी आपके 21 दोस्त मतलब किसी को भी नहीं पता था? जी किसी को नहीं पता था, अगर हमें पता होता तो हम पैदल क्यों चलते, हम पागल है क्या? बड़ा समझ में नहीं आता मुझे ये बात, क्योंकि आप लोगों को मैंने देखा है, स्मार्टफोन है, उसके अंदर व्हाट्सएप होता है, जीपीएस होता है, ये समझ में नहीं आती मुझे ये वाली बात कि आपको कैसे नहीं पता हो सकता, किसी के पास भी व्हाट्सएप? साहब हमें से बस 3 या 4 लोगों के पास है वो टच वाला फोन, और उसमें बस व्हाट्सएप यूज करते हैं हम, उससे चलाते हैं क्योंकि फोन करने के लिए, उसके अलावा कुछ नहीं पता हमें। ताज्जुब होता है कि आपको फोन करने के लिए व्हाट्सएप है पर सरकार का फरमान आता है वो व्हाट्सएप पे पहुंच नहीं रहा आप पे। मुझे बताइए जब आप ये कह रहे हैं कि आपकी सेठानी जी जो है जो रेंट ले रही थी आपसे जबकि रेंट लेना अलाउड नहीं था, तब आपने पुलिस से बात नहीं की? वकील साहब हम क्यों जाएंगे पुलिस के पास, हम जब भी जाते हैं ना वो मुंह से बात नहीं करते हैं, सिर्फ लाठी से बात करते हैं, हम क्यों जाएंगे उनके पास? नहीं नहीं वो ऐसा कुछ नहीं है, आपने उनको ठीक से अपनी बात बताई नहीं होगी, पुलिस यहाँ पे आपकी मदद के लिए ही है। योर ऑनर पॉइंट दैट इज बीइंग एस्टैब्लिश्ड हियर इज अगेन स्लाइटली सिंपल कि इनकी खुद की गलतियां, ये खुद धोखा खाकर किसी गलत आदमी को पैसे दिया है और सरकार की सही स्कीमों को यूज नहीं किया और उस वजह से इनको घाटा हुआ, लेकिन उसमें सरकार की गलती थोड़ी हुई, इन लोगों के लिए जब सरकार ने स्कीम बनाया है, जब इनको बोला गया है कि घरों के अंदर रहो, ये फिर भी घर से बाहर जाना चाहते हैं, जब घर से बाहर जाके ये अपने गांव जाना चाहते हैं तो उसके लिए भी श्रमिक ट्रेनें थी, लेकिन वहां पे भी इन्होंने सही आदमी को पैसे ना दे के गलत लोगों को पैसे दे दिए, उसमें सरकार की क्या गलती? सरकार ने तो अपना काम पूरा किया है, दैट वुड बी द सबमिशन ऑफ द स्टेट। नोटेड काउंसलर। यस काउंसलर प्लीज प्रोसीड। सुलेमान जी आपका हो गया, आप जा सकते हैं, धन्यवाद। हाँ, धन्यवाद। योर ऑनर ट्रेनें कब से चली, उनका क्या शेड्यूल था, कैसा उसका एग्जीक्यूशन था, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कैसे थी, और मेन बात मजदूरों को इसके बारे में पता क्यों नहीं था, इन सब चीजों के बारे में डिस्कस करने के लिए, ये सवाल पूछने के लिए मैं अगली गवाह मिस गीतांजलि सक्सेना को बुलाना चाहूंगी, वो दिल्ली में एक एनजीओ चलाती है। परमिशन ग्रांटेड। मिस गीतांजलि क्या आप कॉल पर हैं? जी मैं हूँ। जी मैं जो बोलूंगी आप उसे दोहराइएगा, मैं जो बोलूंगी सच बोलूंगी, मैं जो बोलूंगी सच बोलूंगी, सच के सिवाय कुछ नहीं बोलूंगी, सच के सिवाय कुछ नहीं बोलूंगी। नमस्ते गीतांजलि जी, जब लॉकडाउन लगा उस दौरान आपके एनजीओ का एग्जैक्ट काम क्या था, क्या कर रहे थे आपके वॉलंटियर्स, इस बारे में बताइए। लॉकडाउन से पहले हमारा एनजीओ एसिड अब्यूज विक्टिम्स और डोमेस्टिक वायलेंस विक्टिम्स की हेल्प करता था, पर लॉकडाउन के कुछ 2-3 दिन बाद हमें आजू बाजू के स्लम से फोन आने लगे कि हमारे यहाँ का राशन खत्म हो रहा है, तो हमारे एनजीओ ने ये डिसाइड किया कि हम इन डेली वेज लेबरर्स और इन माइग्रेंट वर्कर्स को राशन पहुँचा के उनकी हेल्प करें। जब हमारे यहाँ का राशन कुछ 10-15 दिन बाद खत्म हुआ तो मैंने कलेक्टर साहब के संज्ञान में ये बात लाई और उन्हें कहा कि हमें राशन पहुँचा के हेल्प कीजिए, पर उनका कोई इमीडिएट रिस्पांस नहीं आया। उनका रिस्पांस तब आया जब ये लेबरर्स जा चुके थे और सैडली थोड़े मर भी चुके। सो आई वुड लाइक टू से दैट द गवर्नमेंट्स इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द स्कीम वाज फ्लॉड, एज जब इन लेबरर्स को उसकी जरूरत थी वो उसका फायदा नहीं उठा। अच्छा, क्या आपने 24 तारीख से ही अपना काम शुरू किया? नहीं, कुछ 3-4 दिन बाद, व्हेन वी फॉलोड ऑल द सेफ्टी प्रोटोकॉल्स, आफ्टर दैट वी स्टार्टेड। अच्छा, और ये बताइए जो श्रमिक ट्रेन्स और बसें चली, दैट सीम्स टू बी द स्टार आर्गुमेंट ऑफ मिस्टर एडवोकेट मल्होत्रा, ये बताइए वो तो सरकारी योजना थी, आपके वॉलंटियर्स क्यों मदद कर रहे थे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में? फॉर्म देखे आपने उन श्रमिक ट्रेनों के, ऐसे ऐसे वर्ड्स यूज किए थे जो मेरे इंग्लिश मीडियम के वॉलंटियर्स है वो तक नहीं समझ पाए, और गवर्नमेंट एक्सपेक्ट करती है कि ये वर्कर्स जिन्होंने 2-3 दिन से खाना नहीं खाया है, जिनके पास जॉब नहीं है, जिनको ये नहीं पता कि उनके साथ आगे क्या होने वाला है, द गवर्नमेंट एक्सपेक्ट्स देम टू कंप्लीट सच कंबर्सम प्रोसेस ऑफ द फॉर्म फिलिंग एंड द रजिस्ट्रेशन व्हिच द गवर्नमेंट रिक्वायर्स, सो द गवर्नमेंट डिड नॉट टेक अ स्टेप व्हिच वुड हेल्प दीज लेबरर्स, सो आवर फाउंडेशन आवर एनजीओ स्टेप्ड इन टू हेल्प दीज वर्कर्स।
Achha. Your Honor, as is obvious from her testimony, these daily wage laborers, their means of livelihood was abruptly cut off before any notice. Furthermore, सरकार ने तो देरी की ही उनकी मदद करने के लिए, लेकिन जो एनजीओज हैं वो भी मदद नहीं कर पाए एंड व्हेन प्रॉम्प्ट हेल्प वाज रिक्वायर्ड. आल्सो द स्कीम्स लाइक श्रमिक ट्रेन्स एंड बसेस, इनकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेसेस इतनी कॉम्प्लिकेटेड थी, सो कंबरसम, उनके फॉर्म्स वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस में नहीं थे, तो ऐसी स्कीम्स का क्या ही फायदा जिसका उपयोग ही इन मजदूरों को ना हो. दैट विल बी ऑल योर ऑनर. Your Honor, permission to cross-examine Gitanjali ji. Permission granted. जी, much obliged, Your Honor. Gitanjali ji, एक बात बताइए, क्या आपको शर्म नहीं आती? Excuse me? Counsel, be mindful of where you are submitting. This is a court. Be on your guard and come to the point. जी, Your Honor, सवाल सही है, according to the counsel, because The council believes ये काफी शर्मनाक बात है that even though the government made the trains, made the buses, provided them to these migrants, had drivers in them, had food for all migrants, had water for all migrants, coordinated social distancing, coordinated destinations, coordinated sources, coordinated the travel of lakhs of people, and yet just because their NGO had to translate a form, they feel that this entire system is flawed. ye sharam baat nahi hai sahab, forms aise banaye ki jinko translation ki zarurat ho, aur ye jo aap keh rahe khana diya pani diya, ye government ka kaam hai wakil sahab, isiliye government hoti hai taki unki janta ki help kar paye wo. aap gina kyun rahe ki nahi theek hai ye sales pitch nahi hai. गवर्नमेंट को अपना काम पता है, गवर्नमेंट अपना काम कर रही थी. ऑल ऑफ दिस टेक्स टाइम. इंडिया एक सुन लीजिए मेरी बात सुन लीजिए. गवर्नमेंट को रियलाइजेशन इस बात का है दैट इंडिया इज अ डाइवर्स कंट्री. यहाँ पे डिफरेंट वर्नैक्युलर लैंग्वेजेस हैं, कल्चर्स हैं. दैट फॉर्म वाज अ बेस फॉर्म. उसके आगे क्लैरिफिकेशंस होनी थी जो प्रोसेस में चल रही थी. उसमें अगर आपके एनजीओ ने मदद कर दी तो यू शुड बी थैंकफुल दैट यू आर एबल टू प्रोवाइड सर्विस टू द कंट्री. उसके बजाय आप ये बोल रही है कि योर कंट्री इज नॉट डूइंग इनफ फॉर यू. हाउ डेयर यू वकील साहब, हमारे जैसे एनजीओ हर जगह नहीं है सैडली. उन लेबरर्स का क्या जहां तक हमारा एनजीओ नहीं पहुंच पाया, गवर्नमेंट को वहां पहुंचना चाहिए. गवर्नमेंट का काम है वो. जी तो पर आप ये बात नहीं आप ये बात समझ नहीं रही हैं कि गवर्नमेंट वो काम कर रही है, प्रोसेस में है. आपने पहले कर दिया उनसे. जब इन ये लेबरर्स वहां पे 10 दिन से बैठे हैं वेट कर रहे हैं. मैं उनसे सवाल करूं कब हो रहा है काम? मैं नहीं पूछ रहा. आप काम कब हो रहा है? आप कह रहे हैं काम जवाब नहीं देने. हेलो, मेरे को जवाब नहीं देने, आपको देने हैं. गीतांजलि जी, मल्होत्रा जी, काम. गीतांजलि जी, क्या हो रहा है? ये नर्सरी क्लास है, मैं माँ हूँ आपकी. मल्होत्रा जी, जब क्वेश्चन पूछे आप उसका जवाब दीजिए, ठीक है? आपको मौका मिलेगा बोलने के लिए. मल्होत्रा जी, प्लीज हैव पेशेंस. जी हरकत क्या करते हैं आप मल्होत्रा जी? मैं नहीं बात कर रहा हूँ. अपॉलोजीज Your Honor, इनसे दूसरा एक सवाल ये भी है कि इन्होंने कहा कि कलेक्टर साहब को हमने लेटर लिखा लेकिन उसका रिप्लाई नहीं आया. गीतांजलि जी से मैं ये पूछना चाहूंगा Your Honor, कि उनको रिप्लाई क्यों आएगा? उनको थोड़ी ग्रेन्स देने हैं, उनको किस बात का रिप्लाई दिया जाएगा? द काउंसिल डज नॉट अंडरस्टैंड. जब उनका काम है कि उनको इन्फॉर्मेशन मिल गई है, कलेक्टर साहब का काम. मैंने कहा था जहाँ ग्रेन्स की जरूरत है वहां ग्रेन्स पहुंचाया जाए, ये काम नहीं हुआ. तो वो पहुंचा रहे थे. अगेन योर ऑनर, द पॉइंट इज वेरी सिंपल. वो काम हो रहा था. मैं सबमिशन कर लू गीतांजलि जी, मैं सबमिशन कर लू. ठीक है, अब बोल लीजिए. जी थैंक यू. शर्मनाक की बात ये भी है कि मुझे आपसे परमिशन लेना पड़ रहा है. योर ऑनर, द पॉइंट इज वेरी सिंपल एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड हियर एज वेल.
the work was in process just because of a small delay in a very small part. You cannot claim that the entire system is flawed. Wo system kaam kar raha hai, lakhon logon ko fayda hua hai. Aisa to nahi ho sakta ki agar wo itna flawed tha system, to ye lakhon log shramik train se kaise gaye, buses se kaise gaye. Wo system flawed nahi tha, system function kar raha tha apni maximum capacity pe. Sure, kuch jagah pe issues hain, par issues kahan nahi hote hain. Your Honor, this claim that the system was flawed is an over-dramatization and probably feeding into the propaganda that someone wants them to feed into. That would be the submission from the state. All right. That is all from the part of the opposing counsel. State, proceed with the closing arguments. Yes, Your Honor. Much obliged. Your Honor, इस कोर्ट में एक किस्म की जल्दबाजी सी दिखती है. हम काफी तमीज याता पेश आ रहे थे अभी तक, पर जल्दबाजी इस बात की दिखती है कि हर कोई स्टेट को ब्लेम करना चाहता है. हर कोई ये कहना चाहता है कि स्टेट ने ये नहीं किया, स्टेट ने वो नहीं किया, जबकि सिटीजंस आर आल्सो एट फॉल्ट. वो बात कोई देखता ही नहीं है, वो बात कोई पूछता ही नहीं है. जहां पर हम बात करते हैं इस बात की कि रघु और रघु के आंसुओं की इस अदालत में कीमत है, बिल्कुल है, होनी भी चाहिए. लेकिन डॉक्टर अंकिता का क्या? डॉक्टर अरोड़ा की दोस्त जो कोविड पेशेंट से डील करते हुए मर गई, उनके आंसुओं की कीमत क्यों नहीं है इस अदालत में? उनके बारे में कोई क्यों नहीं बात करता? यहाँ पे जो एडवोकेट साहिबा बैठी हैं, उनको इन मजदूरों के आंसू दिखते हैं, लेकिन इंस्पेक्टर साहब के नहीं दिखते, जिनका परिवार इस बात से जूझ रहा है कि उनको रोज बाहर निकल के लोगों की सेवा करनी पड़ती है, जिससे उनकी जिंदगी खतरे में आती है. इस बात पर क्यों नहीं भरोसा किया जा सकता कि सरकार अगर कुछ काम कर रही है तो उसमें एक टाइम लग सकता है, बिकॉज हमारी आबादी बहुत ज्यादा है, बिकॉज हमारे पास लोग बहुत ज्यादा है, बहुत डिफरेंट टाइप के लोग हैं, डिफरेंट रीजन में बटे हुए हैं, तो सरकार को जो काम है उसमें समय लग सकता है, पर सरकार वहां पर पहुंच रही है. Your Honor, देर है, अंधेर नहीं है. जहां तक बात आती है steps taken by the government की, government ने multiple times पे मजदूरों का साथ दिया और दूसरे लोगों का नहीं. They've been actually impartial in terms of dealing with the coronavirus, but slightly partial when it comes to dealing with migrant workers, because उनको extra फायदा दिया गया है. जब under Disaster Management Act directives order directives and orders issue हुए थे, उसके अंदर rent ना लेने का decision जब लिया गया था, तो उससे landlords को घाटा होता है, migrant workers को फायदा होता है. जब employers की बात आई थी कि they have to take a humane approach, they cannot fire people left, right and center, तब again मजदूरों का फायदा होता है, employers का घाटा होता है. इस सरकार ने from day one of this pandemic सबसे ज्यादा मदद मजदूरों की है. एंड येट टू सी कि ऐसे एलिगेशंस लगते हैं सरकार पर, इट्स शेमफुल एंड आई एम हर्ट एंड इट इज एब्सोल्युटली बेसलेस टू बिलीव इन दिस एलिगेशंस, योर ऑनर, व्हिच इज व्हाई आई फील दैट दिस पिटिशन शुड नॉट बी स्टैंडिंग इन कोर्ट राइट नाउ एंड वी शुड बी क्वॉशिंग दिस पिटिशन एज सून एज पॉसिबल, बिकॉज जब तक ये पिटिशन इस कोर्ट में रहेगी योर ऑनर, लोगों का भरोसा अपने देश पर कम होता जाएगा, जो कि सबसे ज्यादा खतरनाक चीज है, प्रॉबेबली इवन मोर डेंजरस देन द वायरस इटसेल्फ. बिकॉज जब लोगों का इस देश में कॉन्फिडेंस खत्म हो जाएगा, ये देश चलना बंद हो सकता है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट इस्टैब्लिश होना बंद हो सकता है, Your Honor, which is why the council pleads that this petition be quashed as it is. That would be the statement of the state council. All right. If that is all from the part of the state, Advocate Krishnan, proceed with your closing arguments. Much obliged. Your Honor, while there is absolutely no denying that the COVID-19 pandemic affected lives in more ways than one, the migrant workers bore the brunt of it in a much harsher scale. The blood of the frontline workers is absolutely on the hands of the state. Jis bharose ki baat wakil saab keh rahe hain, bharosa toota hai un laborers ka, un mazdooron ka, who depend on daily wage and therefore cannot sustain themselves for a long period of time, Your Honor. सरकार ने मदद पहुंचाई पर कब? श्रमिक ट्रेन चली 1 मई 2020 से, अंतरराष्ट्रीय मजदूर दिवस. योर ऑनर, जब तक ट्रेनें चली तब तक इंसान नहीं, उनकी लाशें ट्रेनों में घर पहुंची. और कितने लोगों की मौत हुई इसका सही सा रिकॉर्ड तक सरकार के पास नहीं है. एक्सट्रीम डिले इन टेकिंग द मेजर्स अमाउंटेड टू लॉस ऑफ लाइव्स ड्यू टू लैक ऑफ फूड, वाटर, शेल्टर, appropriate medical aid,
and sanitation. Your Honor, difficulty in availing benefits due to a cumbersome registration process, such as complicated form fillings, questions being presented in English and not vernacular languages, they were of great difficulty for illiterate migrants. Insufficient number of trains, confusion about their schedules, filthy, unclean, unsanitary conditions in quarantine centers, they all added to the misery of the migrants. My Lord, we come here before this honorable court today to plead on behalf of those voices that have been silenced by social structure and social hierarchy. The people we represent today are not only victims of this deadly COVID-19 pandemic, but are also victims of denial, systemic denial of basic human rights by virtue of their socioeconomic background in our society. Instead of ensuring that these migrants were given the basic treatment every human being deserves by virtue of their right to dignity, they were subject to inhuman, unreasonable living conditions and a constant struggle to survive without timely help from the state. Migrants were denied a roof over their heads, were subject to insensitive treatment by the police, and were forced to take dangerous measures such as walking back home for thousands of miles, and that too out of sheer desperation. And when they set out to do that on their own, they were shamed for not taking precautions and endangering populace, jabki they had no access to things such as masks or sanitizers and could not afford social distancing. My Lord, a life once lost cannot be recovered. And hence we stand before this honorable court today seeking justice for these people who are our fellow brothers and sisters, and for the unfair treatment that they have been subject to for the past couple of months. The counsel rests her case, Your Honor. जिंदगी जो है ये एक अजीब सी जादू के खिलौने की तरह होती है. जब हाथ में होती है तो मिट्टी लगती है, पर जब खो जाती है तो सोने से भी कीमती. It is very unfortunate that people have to leave their home and all that they hold dear, move to another city and take up a menial job just in order to survive. We think of a traveler as a singular entity, but when we come to the perception of migrants, we think of them as a mass. What we fail to recognize in the several deaths that have happened is that every life lost is another individual who belong to the society and no longer exists, and that there is a family that suffers this loss and pain. While it is understandable that the pandemic has caused panic and desperation, it is a travesty that the lives of people who do not have access to resources for survival are taken for granted. We fail to acknowledge that these people have no agency to protect themselves in dire times such as this. Denying them right to health, and by extension their right to life, is no excuse. What is implied in this social notion is the kind of respect that we give to a concept called choice. A traveler might have a choice, but a migrant worker who has been stranded in this pandemic at the very state of helplessness. While we duly note that some measures were undertaken, we reiterate that the responsibility does not limit itself to taking preliminary actions. The government cannot absolve themselves of the responsibility to continuously assist these migrant workers, and this duty extends to ensuring an effective and meaningful implementation of these measures. We observe that these measures taken so far have to be implemented with further steps. And thus we issue some discussions over this. Here are the following ones.
all necessary steps shall be taken regarding identification of stranded migrant workers in the states which are willing to return to their native places and take steps for their return journey by train or bus, the process of which will be completed within a period of 15 days from today. In event of any additional demand, in addition to demand of 171 Shramik trains as noticed above, Railway shall provide Shramik trains within a period of 24 hours as submitted by learned advocate for state to facilitate the return journey of migrant workers. The central government may give details of all schemes which can be availed by the migrant workers who have returned to their native places. The state shall also give details of all schemes which are currently operational in the states, benefits of which can be taken by the migrant laborers, including different schemes providing employment. The state shall establish counseling centers, help desk at block and district level to provide all necessary information regarding schemes of the government and to extend helping hand to migrant laborers to identify avenues of employment and benefits which can be availed by them under different schemes. The details of the migrant laborers who have reached their native places shall be maintained with the details of these following things: their skill, nature of employment, and earlier place of employment. The list of migrant laborers shall be maintained village-wise, block-wise, and district-wise to facilitate the administration to extend benefit of different schemes which may be applicable to such migrant workers. The counseling centers established as directed above shall also provide necessary information by extending a helping hand to those migrant workers who have returned to their native places and who want to return to their places of employment. The state is to consider withdrawal of prosecution or complaints under Section 51 of Disaster Management Act and other related offences lodged against the migrant laborers who allege to have violated measures of lockdown by moving on roads during the period of lockdown enforced under Disaster Management Act 2005. The court is adjourned. अबे वो तेरे हॉलिडे होमवर्क के लिए नहीं है, अरे वो खाने के लिए। Thank you.
I hope our audience liked our performance. I would now like to call upon Madam Shashikala Gurpur ji for gracing the audience with her humble presence. Dr. Shashikala Gurpur is our Dean, Faculty of Law, Symbiosis International Deemed University, and Director of Symbiosis Law School, Pune. Ma'am is a Fulbright scholar and a distinguished academician and orator, having presented more than 225 invited lectures, workshops, and seminars globally. Recently, she has been listed in the book of 100 Legal Luminaries of India by LexisNexis and is a distinguished member of the editorial board of LexisNexis Butterworth's Journal of IPR by CSIR, Law and Policy Journal, Dublin, Ireland, Polish Law Review. Ma'am has acted as an advisor to research project and publication of Asian Network of Women in Communication, sponsored by WACC UK from 1999 to 2004. Ma'am has already been presented with annual Kittu Rani Chinnamma Award by the Government of Karnataka for her work towards the empowerment of women. I would now like to invite Dr. Shashikala Gurpur ma'am to enlighten us with her words. Good afternoon, everyone. You have had a long viewing, long screen time with this interesting law theater that has been presented by our talented bunch of students under the direction of a very, very gifted director, Mr. Sachin Malvi. So first of all, thank you for encouraging them as audience by your presence. Secondly, I congratulate the director as well as the students and those who have organized this show as part of the cultural committee of our student advisory board under the leadership of Anmol and others. Now, we are very happy that we have had our previous actors don the show as leaders here, taking a little backstage role like Anmol or Aparajita or some of our alumni. I mean, we had a star performer who just passed from the college. I can never forget her, Navya. So these electrifying presence, Radhika was another. They eventually, along with the law career, they kept this aesthetic interest. So law theater is initially an idea which came from our chancellor, Dr. S.B. Mazumdar sir, who is also the founder of Symbiosis, who is a man of science and creativity, who suggested to us, why don't you convert some of your sensational cases into a theatrical presentation. So initially, when we brought out Bal Gangadhar Tilak's sedition trial, that was a humongous effort. So we have Professor Mohanty, who took the leadership at that time along with some younger faculty. Some of them remained with us, some of them grew to leave the institute. Initial effort was very difficult, researching and then developing the script. We had to bring in experts from history, language, etc. But it was eventually developing itself with the humongous student power and youthful energy that we have alongside the theatrical talent and trained talent that we have in the careful nurturing and guidance of the directors that we outsource, like Mr. Sachin Malvi. We have had the privilege of having internationally trained directors like this. We have grown in last few law theaters from the stage of being dependent on outside resources to the inside, treasure trove of talents and resources. So you would have seen that in the theater, students have accomplished under the director's stewardship and faculty's monitoring a very difficult task of adapting the theater into the online mode. You would have seen that many have pictured it, but while picturing it, perfectly fitting costumes, makeup, and then also taking those shots, etc., is no mean task. It's also laced with courage, adventure, creativity, and many dramatic skills as much as the legal skills. Now, in law, when we make a courtroom scene or when we develop an argument or a claim, we are looking at facts, but projecting these facts in a live form to an audience will indicate it brings it closer to their life.
especially the theme that the students have chosen this year with the migration, large-scale migration, and the COVID-hit families, and the intertwining of the poor and the middle class and the rich in the city life, and their, you can say, non-intimacy, in the sense that their unwantedness, alienation that they feel in the urban space is beautifully captured without telling in tough words or strong words in the real-life narration. I think that is the brilliance of the director as well as the actors and the script writers. Now, the other part is the court scene. We are very proud that it is our community, our professional community, the lawyers who for the first time stirred the national conscience by bringing public interest litigation in the Supreme Court on the plight of the migrants. Although some judges in the Supreme Court were a little bit of Marie Antoinette in terms of royal insensitivity towards the pain, there were other judges who were doing individual volunteer work, going and distributing food packages, individually taking the risk during COVID first wave. Now, another point I would like to highlight, as students must have been struggling to adopt this to the online medium, they must have thought that it is a bygone story that we are capturing of the first wave. Unfortunately, we are today in the very middle of second wave. So that must have created a great reference point in our audience, although a pensive, sad kind of undertone to it. Yet understanding that there are certain rights issues, responsibility of the state. So the strong message in the law theater, in the words of the judge, which have come out, is the duty of the state and rights of the citizens, and wrongful projection of the reality by the authorities and insensitive, apathetic bureaucrats being challenged. That is the job of us lawyers, thinking through the heart and using the logic of law. So I congratulate each and every actor. I thank the audience for patronizing and supporting. I thank my faculty members for going through all the details right from the beginning of conception of the idea, choice of the real cases. So we sit with the real cases and then we develop the script. So this is very, very loyal and true to the court documentation in terms of its ethos. But the 50% or 40% of the script only captures the law reality, and rest of it is theatrically put. So the courtroom accuracy is ensured by our advisor and distinguished visiting faculty, who's a very seasoned former judge, Judge Rajiv Deshmukh. We thank him as well. And we are happy to have the remembrances of him writing these extensive notes and guiding students along with the director. Now, why the law theater? Sir at that time said that law is a kind of mystifying process. Theatrical form brings it closer to the people. And for us, technically speaking, for law expert teachers here, you know, common law is very much dependent on case law, and making people aware of the case law is difficult because it is shrouded in a kind of difficult technical legal jargon in the All India Reporters, different kinds of databases. So dilute, if not the word dilute, distilling it into a simple language, bringing it closer to people is possible with the imagery of theater and with the other technicalities in the theater. So the earlier law theaters used to cast serious issues alongside humor. Because of the context, probably subconsciously somewhere both the director as well as students would have put humor in a very, very little dose. But I'm sure that our serious professional students are understanding the concern behind it, that humor is a derailed thought process deliberately for the health of the human being. But then that derailing cannot happen when the serious railing of our governance is required, our humanity is required, our lives are required, our values are required. So I think overall it has been a wonderful presentation. I feel over the years we have grown from strength to strength, right from our first historical law theater that we presented about the life of Tilak, where Tilak's great-great-grandson came and witnessed it in the Vishwabhavan auditorium, to what we presented last year in terms of refugee crisis. I think we were always very, very contemporary, very, what you can call, very responsive to the themes of the time.
very accurate in research and extremely talented. Yesterday I was telling, I sometimes wonder whether I'm heading a law school or a fine arts school, because Simbo makes us feel how much of talent is, you know, that God has gifted us with in the form of these students' talents. So I'm very thankful to Providence for giving me this opportunity to oversee and also facilitate what anybody would have considered as a dream opportunity. I sometimes feel I'm a Bollywood director and a producer and someone who is also holding a stick in order to manage the crowd, or sometimes speaking the language of love in a more obvious manner, because power sometimes has to keep something non-obvious with its responsibility. So it's a, I think it's a great gift of God that we have such opportunity. As we close the law theater, we must also thank our director, Sachin Malvi sir, our faculty members, Professor Mohanty, Professor Aghav, Professor Girish, and many other faculty members like Richard Vivedi, who put in a lot of hard work in going through the script, Manika, Dr. Manika, who has been supportive in also curating some parts. Then our judge sir, alongside our student leadership within the group. I'm very happy that even the talent matching, the audition and talent matching to the roles. Look at that judge. When you see the judge, you think of the seriousness of Sunanda Bhandare or Leela Seth. I mean, we have very few women judges in history that we can, or our Shalini Bansalkar madam, you know. So picking a woman to that role, you know, is also a very interesting coincidence, or maybe a very political design. I don't know. Was it designed by default? But I think empathetic language, uncompromising kind of language of care is a very feminine ethic. And that is also very strongly brought out in the untold side of the law case. So, or maybe it's a message that learn to respect women's participation in judiciary, and to encourage a first year and younger student lot to think of yourselves in such roles, in such telling positions where you are able to shift the apathy towards the poor as the spreaders of the disease to the reality or truth of them being the victims of the disease or uncared for. We have this subject called legal epidemiology, which argues strongly that law and justice need to readjust themselves, because any epidemic or pandemic will bring out the already existing gaping wounds of vulnerability and inequality in the society. So it is, they expose the wounds. It is not that they cause the wounds. So it's very powerfully brought out the wounds, as well as the wound that a pandemic causes on an unprepared society like India. We are never prepared for anything. We are very bad in planning. We are ad hoc. And it caught us by surprise, by stealth. Second wave is a glaring example of that, with 50% deaths increasing compared to the first wave, and a lot of mutant varieties catching doctors also by surprise in terms of treatment protocols. So we are standing in the middle of that. We never thought that our law theater would be running in the middle. We thought we will have a live Simbo and live law theater. But we have braved, our students have braved, leadership of our Sharvi Ladappa and our cabinet members, as well as committee members, should be hailed for such courage, optimism, and for not giving up, you know, but the bravado, you know, is really praiseworthy. Let's hail this effort, and let's hope that the future will be shaped by this, because many first-year students would have been the key actors. And this also encourages the tradition and culture of our profession, which is rooted in mentoring. So senior students mentoring the juniors, passing on their experience. This is part of our tradition, because profession always grows by association, by collaboration, by mentoring. So that also is evident in this law theater. Besides, one more point I would like to highlight. When you act as that migrant labor, or when you act as a doctor responding to this crisis, when you act as a judge who is giving the judgment, or when you act as that lawyer, gentleman, who also had a little bit of a dramatic element added with his own original way,
in terms of being indifferent to the online manners, which is something that our profession has exhibited, and you must have read reports about it. So these are all the ways by which we use law theater as a learning avenue. And it is outside classroom learning, learning by doing. It's about what we call as, we did a cross-country study through our International Association of Law Schools. We were looking at what impedes or what speeds up learning process. So we also understand the blocks in learning or blocks in our open stretch thinking, because as future lawyers, you need that, because lawyers are the ones who have changed the destiny of all human societies as makers of the constitution, as leaders, etc. So who bring ethics in consonance with management. Because management students won't do that, because for them, managing is ethics. For us, ethics is managing. So our ethical balance. So here I see that this problem, such problems when we enact the realities of injustice and movement towards justice. Theater begins with the realities of injustice. Theater ends in the movement towards justice, where the judges pronounce the verdict, which is which cuts across all those biases and all those compelling false truths or non-truths, you know. So that is the role, cutting through that, letting your reasoning not fail. So that is a process that audience also should experience, as much as students when they are enacting it during their rehearsals, you know, they experience. So I have seen successful law theater participants ending up in very successful law careers. I mean, it's a given. Those who stretch their minds are easily able to handle different human behaviors, different realities. They know how to design their behavior to respond to that and to go ahead in their cause or in their mission or in their profession. So I wish you all the best as audience, as participants, and as leaders. Good luck. Thank you so much, ma'am, for those kind words. We would now like to invite the director of the play, Mr. Sachin Malvi, for sharing his experience with us. Hello. We should put sir in the spotlight, please. Yeah. Thank you so much, ma'am. इस बार का experience कुछ वैसा ही था जैसा हर बार होता है. चैलेंजेस धीरे धीरे बढ़ रहे थे. जब मेरी कल्चरल कमेटी से बात हो रही थी कि करना है, फिर बीच में लगा कि लॉकडाउन होने वाला है, फिर लॉकडाउन के बाद में ऐसा लगा कि इसे शूट करके फिर सभी लोग आएंगे, शूट करेंगे, लेकिन ऑडियंस नहीं आएगी बिना ऑडियंस के साथ. तो मुझे बार बार ये लग रहा था कि ये शायद कैंसिल ना हो जाए, लेकिन कल्चरल कमेटी और स्टाफ बहुत ज्यादा एफर्ट डाल रहा था कि ये छूटना नहीं चाहिए. भले ही दुनिया रुक जाए, चीजें रुक जाए, लेकिन लर्निंग नहीं रुकनी चाहिए. और ये लर्निंग के साथ साथ में एक नई तरह की लर्निंग हुई हम सभी लोगों के लिए कि हम लोग ऑनलाइन भी लॉ थिएटर कर सकते हैं. जैसा मैम ने बताया, लॉ थिएटर क्यों जरूरी है. आप लोग लॉ स्टूडेंट हैं और जब लॉ करने आते हैं, लॉ थिएटर करने आते हैं, तो लॉ थिएटर में आप मूट कोर्ट तो बहुत करते हैं, लेकिन उसमें आप सिर्फ वकील या जज ही बनते हैं. लेकिन यहाँ पे आप जो क्राइसिस से गुजर रहे लोग हैं, उन लोगों को बहुत करीब से देखते हैं, समझते हैं, और आप लोगों के साथ साथ में जो ऑडियंस देख रही होती है वो सारी चीजें एक्सपीरियंस करती चलती है कि क्या क्या इसने सहा है, कहां कहां से कैसे कैसे गुजरा है. तो ये हर बार लॉ थिएटर ऐसा ही होता है, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस होता है. मैं खुद समय निकाल करके लॉ थिएटर में आना चाहता हूँ कि मैं लॉ थिएटर डायरेक्टर, क्योंकि ये प्रोसेस ही इतना अच्छा है. कि मेरी लास्ट टाइम भी मैम से बात हुई थी जब मिले थे कि लॉ थिएटर कितना अमेजिंग चीज है, कितना अमेजिंग है कि लर्निंग कितनी आसान हो जाती है. कितनी आसान है लर्निंग कि आप एकदम वहां तक पहुंच सकते हैं, आप एम्पैथाइज कर सकते हैं लोगों से, उन लोगों से बातचीत करते समय. तो ये एक अलग तरह का पर्सपेक्टिव खुलता है आगे की लाइफ के लिए. जब आप आगे चलते हैं तो आप हर किसी को समझेंगे अच्छे से, उसको महसूस करेंगे कि वो क्या चीजें महसूस कर रहा है, वो किन क्राइसिस से गुजर रहा है. तो इन सारी चीजों के बीच में एक नई लर्निंग ये हुई कि ऑनलाइन करना है. बहुत सारे बच्चे फर्स्ट ईयर के हैं, तो फर्स्ट ईयर के बच्चों ने जितनी मेहनत की है वो मतलब बहुत ज्यादा उनकी तारीफ करनी चाहिए. कि ऑनलाइन में लोग अपना टाइम निकाल करके ऑनलाइन 6-7 घंटे क्लासेस करने के बाद में फिर ये थिएटर की रिहर्सल होना, कास्टिंग होना. और लास्ट ईयर जब आया था तो कुछ स्टूडेंट ऐसी शिकायत करते हैं कि सर हम तो एक्टर हैं, हम डायलॉग क्यों लिखें. लेकिन इस बार तो चैलेंजेस और भी बढ़ गए.
उन्हें डायलॉग भी लिखने थे, उन्हें कैमरा भी करना था, सेट भी करना था, तो काफी चैलेंजिंग और काफी इंटरेस्टिंग, जिसमें कि बहुत ज्यादा हेल्प की पीआर टीम ने। अगर पीआर टीम इसको हेल्प नहीं करती, कोऑर्डिनेट नहीं करती, तो शायद ये इतने अच्छे से बन नहीं पाता जितने अच्छे से बना। और म्यूजिक टीम, इतना अच्छा म्यूजिक, इतना ही अच्छी एडिटिंग, और कल्चरल टीम का हमेशा सपोर्ट रहा कि वो लगातार अगर वो एक्ट नहीं कर रहे हैं तो हमेशा सपोर्ट करते रहे। मोहंती मैम और पूरा स्टाफ, पूरी फैकल्टी इतनी सपोर्टिंग, और ये सब आप ही लोगों के लिए, आप सब स्टूडेंट के लिए, कि आप लोग इस तरह से परफॉर्म कर सके, इतना अच्छा डॉ थिएटर प्रेजेंट कर सके। और हाँ, मुझे बहुत अच्छा लगा इस बार भी हर बार की तरह। और मैम ने जैसे कहा कि हम लोग सब्जेक्ट चूज करने में इतने सटीक हैं, हम इतने अच्छे सब्जेक्ट चूज करते हैं। जब लास्ट ईयर मैं आया था तो रोहिंग्या की बातचीत चल रही थी कि रोहिंग्या कहाँ जाएंगे, तो उसी समय हमने उनके माइग्रेशन पे नाटक किया, और इस समय पैंडेमिक के टाइम पे हमने ये नाटक किया जब इसके तुरंत बाद में फिर से सेकेंड वेव है। और मैम ने कहा कि जैसे सारे लोगों ने मिल करके, फैकल्टी मेंबर ने मिलकर के, अलग अलग टीम के हेड ने मिलकर के, स्टूडेंट ने मिलकर के, इस एक जो प्रॉब्लम आ गई थी, एक क्राइसिस आ गया था कि थिएटर कैसे होगा, लॉ थिएटर कैसे होगा, उसको ऑनलाइन में लाने में हम सब ने एक दूसरे का सपोर्ट किया और हम लोग इतना अच्छा प्रेजेंटेशन यहाँ कर पाए। तो फिर से, और हम लोगों ने इन लोगों से इतना एम्पेथाइज किया, इन लोगों को इतना सपोर्ट किया, उन कैरेक्टर को जिया, उनकी लाइफ जी, उन्होंने कितना चला, कितना सफर किया, वो सारी चीजें हमने महसूस की रिहर्सल के दौरान, परफॉर्मेंस जब चल रहा था उस दौरान दर्शकों ने की। तो बस इसी तरह की हेल्प अगर आसपास आप करेंगे, कोऑर्डिनेशन करेंगे, तो शायद हम लोग इस बड़ी प्रॉब्लम से भी बाहर आ जाएंगे जो हम आसपास महसूस कर रहे हैं। तो बस जितने आप अच्छे से यहाँ परफॉर्म किया, अपनी सोसाइटी के आसपास परफॉर्म करिए, ताकि हम लोग इतनी बड़ी प्रॉब्लम से बाहर आ पाए। और मुझे बहुत ज्यादा उम्मीद है कि आप लोग जो भी करेंगे, आप आगे जाकर के जो भी करेंगे, वो आप उसके टॉप पे ही, क्योंकि ये सिर्फ आपका एफर्ट नहीं, आपके एक छोटे से एफर्ट के पीछे इतना बड़ा सिम्बायोसिस लगा हुआ है। सिम्बायोसिस लॉ स्कूल की एनर्जी आपके साथ है, वो आपके साथ हमेशा खड़ा रहता है। तो ये कोऑर्डिनेशन से ही होता, गिव एंड टेक से ही होता, आप जितना देंगे उससे ज्यादा वो आपको देने के लिए खड़े हैं, आपके साथ खड़े। तो ऑल द बेस्ट फॉर फ्यूचर, थैंक यू सो मच मुझे इन्वाइट करने के लिए। मैं फिर से एक बार थैंक्स कहना चाहूंगा मैम को, गुरपुर मैम को, मोहंती मैम को, और सारी फैकल्टी को, और सारी कमेटी को, स्पेशली कल्चरल कमेटी और पीआर कमेटी, म्यूजिक कमेटी, जिन लोगों ने इतना सपोर्ट किया, थैंक यू सो मच मैम। थैंक यू सो मच सर। वी नाउ हैव सावनिया कोहेड टू कम एंड गिव द वोट ऑफ थैंक्स ऑन बिहाफ ऑफ द कल्चरल कमेटी। Kurt Vonnegut regards the art as not a way to make a living, but a very human way of making life more bearable. Dar Badar was our humble attempt to explore the social-legal nuances of the struggles of migrant workers. This pandemic posed innumerable, unprecedented challenges to each and every individual, which the students of SLS overcame by sheer unity. And it is my honor to deliver the official vote of thanks on behalf of the cultural committee to all those who made this ambition come to reality. First and foremost, I would like to thank Dr. Shashikala Gurpur, without whose leadership and constant support, an online law theater would have been merely a utopian concept. I thank Mr. Sachin Malvi, the director of Dar Badar, who guided the students and trained us rigorously in our pursuit of dramatics. I thank Mr. R.V. Deshmukh, sir, for his guidance and legal expertise on the subject matter, as well as adding life to our courtroom scenes. I thank all the faculties in charge, especially Dr. Aparajita Mohanty, Dr. Santosh Aghav, Dr. Girish Abhyankar, Professor Kshitish Naikade, Professor Richard Vivedi, and Dr. Manika Kamtan for their constant support every step of the way. I thank the convener, Mr. Sherwill Adappa, and the co-conveners, Mr. Varun Pratap Mehta, and Mr. Parantap Singh, for being our rock as we tackled a variety of problems. Huge thank you to all other committees of SIMBHAF 21 that supported us, especially the PR, Media, and Website Committee, the Tech Committee, and the Budget Committee, who burned the midnight oil alongside us and enabled such flawless execution of the play. We are truly indebted to you.
I must thank our lovely audience for today for being here with us virtually and appreciating our efforts and taking forward this legacy of SLS Pune, that is Law Theatre. And finally, thank you to each and every member of the cast, crew, and the administrative team of Law Theatre 21 for your tireless work and dedication to make this happen. I now declare that